गुड मॉर्निंग टू ऑल प्रेजेंट हियर. आवर रिस्पेक्टेड प्रिंसिपल प्रोफेसर संगीता पंडिता मैम, आवर रिस्पेक्टेड टीचर संजीव सर, शबाना मैम, शैलजा मैम, आवर एस्टीम्ड गेस्ट स्पीकर फॉर टुडे सिस्टर पूजा कंसल मैम, एंड माय डियर यंग फ्रेंड्स, अ वार्म वेलकम टू यू ऑल फ्रॉम गांधी स्टडी सर्कल टीम, एंड ऑल्सो हैप्पी न्यू ईयर विशेस टू ऑल फ्रॉम ऑल. होप यू ऑल आर डूइंग वेल. Gandhi Study Circle, Zakir Hussain Delhi College, is a very vibrant and active society. It is a platform where Gandhian ideas and philosophies are discussed along with their relevance in contemporary times. In addition, the society also conducts seminars and outreach programs such as book reading club, charkha classes, and mind management classes. I request the technical team to show the activities of Gandhi Study Circle over the years through a short video.
So these were some beautiful glimpses of Gandhi Study Circle's journey. I would like to thank our technical team for this wonderful video. Before we proceed further, I would like to make a few announcements. Participants are requested to mute themselves and keep their videos on. We are also live on Facebook and the link is being shared in the chat box. In the end, we welcome students to ask questions from the guest speaker. Not all, but a few selected ones will be taken up due to the time constraint. Thank you in advance for helping us in conducting the program smoothly. Now, we have Jeetpal Yadav, an active team member who has been regularly attending mind management classes and has benefited a lot from it. He has brought New Year wishes for all of you, which he will present through a poem. आप सभी को मेरा सत सत नमन। मैं जीतपाल आज आप सभी के समक्ष एक कविता प्रस्तुत करना चाहूंगा। कविता का शीर्षक है नई साल नई उमंग। पुरानी वर्ष को विदाई दी तो क्या पुरानी बातों को भी रुखसत किया, क्या अपनी कमजोरियों को भी अलविदा कहा, या वर्ष नया और चाल पुरानी, क्या शोभा देगी यह मिलावट हमारी। नया साल माना नया हर दिन नया हर पल, उमंग और उत्साह से भरा हो हमारा जीवन आजकल। ना हो उदासी ना मायूसी और ना हताशी, हिम्मत और दृढ़ता से संपन्न हो हमारा मन साथी। शुभ विचारों की खान को संभालो तुम अंदर, शुभ विचार की खान को संभालो तुम अंदर, मूल्यों और गुणों से सजाकर स्वयं को बना लो समंदर। अनुभव करें हर रोज नए हम, अनुभव करें हर रोज नए हम, सुख शांति की लहरों में सोए रहे खोए रहे हम। जगाएं विश्वास के दीप ऐसा हम, बुझा ना सके उसको आंधी तूफान कभी, ऐसे बने हम रवि। रखें हरे के लिए इसने और सहयोग की भावना, बरसती रहे हरे के लिए हृदय से यही शुभकामना। वासुदेव कुटुंब का नारा करें बुलंद अब हम, वासुदेव कुटुंब का नारा करें बुलंद अब हम, हर व्यक्ति लगे हमें सगा अब, हर व्यक्ति लगे सगा हमें अब। यही लक्ष्य है इस नव वर्ष का कि विश्व को बना दें एक सुंदर दुनिया हम, कि विश्व को बना दें एक सुंदर दुनिया हम। बहुत बहुत धन्यवाद। मैं इन पंक्तियों के साथ आपसे विदा लेना चाहूंगा। बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू जीतपाल, दैट वॉज रियली वेरी इंस्पायरिंग। सो एज द टॉपिक फॉर टुडे गोज माइंड मैनेजमेंट, हु विल डिसएग्री विद द सेइंग, नो डाउट द माइंड इज मोस्ट फिकल, येट it is also true that it can be brought under control through practice. So what should we practice and how do we achieve a positive and peaceful mind? Thus, to inculcate positivity within students and help them achieve success, joy and peace, these sessions are conducted by an experienced trainer on a weekly basis. This initiative is one of its kind in Delhi University, started by our teachers for our benefit. These sessions started in September 2020 when we were in the midst of pandemic, and they have been running successfully without any break till date. Now, gracing this occasion, we have our respected principal professor Sangeeta Pandita ma'am, who is very pleased to hear about these sessions and was very willing to be a part of today's program. Thank you, ma'am, for sharing your valuable time for all of us. Please motivate and inspire all of us with your words of wisdom. Ma'am, I request you to say a few words. Ma'am, you are... Sorry, your mic is muted. Oh, yeah. So thank you, Ishani, and a very bright morning. I hope it gets brighter in the day. It has been raining, but I think with the kind of topic you have chosen, I'm sure it will brighten up during the day, right? So I heard a lovely presentation of the Gandhi Study Circle. I was impressed.
impressed by the kind of exposure you have given to students all through by inviting very eminent people there, thinkers, philosophers, and social workers. Very big galaxy of people who have come and worked and given their best to this particular effort. Also, I heard this very nice written, nicely written poem by Jeet Balji, and he says, "Naya saal aur chaal purani." Huh? So it reminds me of I think Faiz, perhaps he also wrote that, "Naya saal tujhme naya kya hai." एक हिंसे का बदलना ही क्या बदलना है, मतलब एक डिजिट ही तो बदलता है, 2021 2022, तो आपके कविता में भी शुरुआत वैसी ही हुई लेकिन काफी उम्मीद जगाई. विद दिस काइंड ऑफ अ टॉक दैट द सेशन दैट यू हैव कॉन्सेप्चुअलाइज्ड, आई एम श्योर यू विल हैव लॉट्स टू डू इन द न्यू ईयर, बिकॉज यू हैव टच्ड अपॉन अ टॉपिक कॉल्ड माइंड, which is very formless, extremely difficult to handle. So you have lots of work on hand. But let me tell you that mind is usually associated with monkey. They say you have a monkey mind, you know. It goes from one tree to another, one branch to another branch. Goes from past and goes. So our job through these techniques is to bring it to the present, because present is the area where things happen and things can be made to happen. So man jo markat hai, jisko markat kaha gaya hai, usko hame sadhana hai through these sessions. We have to bring it under control, we have to train it so that it becomes a kalpavriksh. So once it becomes a kalpavriksh, whatever you want it to do, it will do. I mean, things will start appearing magically, but you have to sort of train it to harmonize it with your goals. With your first, you have to want. What is it that you want? So that will take some bit of time to actually know what is it that you want. And once you have that in place, then you can make your mind really work wonders for you. Really work wonders. एक ध्यान करने अगर आपको आ गया So you will achieve a lot in life, especially for students. Not only for students, I would say, even for these kinds of conflicting problems arise in anybody's life at any time. So one needs these kinds of sessions for various reasons. Various people might join them for various different reasons, you know. And they will be immensely helpful to you in a world which is torn by strife of various natures, you know. You will need them more for different, one more different aspect would be, क्योंकि जीवन थोड़ा सा करुणामय कम हो गया है लोग, अगर आपने महसूस किया हो तो करुणा थोड़ा सा बैक सीट ले रहा है. We are becoming more mechanized, you know, we are running at that pace. तो वो एलिमेंट को भी जगाना है, बिकॉज इट्स अ ब्यूटिफुल इमोशन करुणा. That will make us possible to remain human for a much longer time than without. So all these mind sessions will certainly help you go a long way in achieving your goals as students, in refining your techniques as adults, you know, as professionals. For instance, if you specifically want to achieve something, you can sort of concentrate more, focus. You know, mind has two basic properties. It knows how to get focused once you give it the input, and it also knows how to relax. So when it expands and relaxes, you know, that is when you become stress-free. So, but getting it to that state is through certain processes, through certain techniques, through certain exercises, specifically aimed at making it. If you can achieve that, you know, system of focus and relaxation, focus and relaxation, you have actually transcended everything and you've become master of that. So I'm pretty hopeful that this session and the time that at which you launched this, which was perhaps last year, 2020,
amidst this huge disturbance that we all still have now. That was very thoughtful of the people who study circle who thought about it, conceptualized it at a time when we really didn't know what was happening. And keeping the mind in place was absolutely essential. So I congratulate you for taking this initiative to put a system in place where one can sort of from time to time rejoice and relax and also at the same time know how to focus. And the eventual aim, you know, is to remain joyful. That should be your eventual aim, is to remain calm, joyful, productive if you're in tune with yourself, getting yourself in harmony, thought, word and action. If these are in harmony, everything is assured. But balancing that is a bit of a thing that will take a little bit of time. Once you get it to practice, then of course it's all yours, right? So once again, I wish you a wonderful session today and for the rest of the time that you have planned it. And thank you all for inviting me, for sharing this time with you. I'm truly happy to be here, because you are doing something wonderful, something which is required, really. So Shabana and Ishani and Dr. Sanjeev, thank you very much for inviting me here. All the best and wish you a wonderful time ahead. Over to you, Ishani. Thank you so much for your motivating words, ma'am. Next, we have Dr. Sanjeev sir, Associate Professor, Department of Political Science, Lucknow Saint Delhi College, and convener of Gandhi Study Circle. He has been truly the guiding force of Gandhi Study Circle. His ideas have always motivated us to keep Gandhi Study Circle vibrant. So now I request him to give his address. Thank you, Ishani. Respected Principal Ma'am, Professor Sangeeta, our guest speaker for the day, Pooja Panchalji, Dr. Sailja Ma'am, Dr. Shavana, colleagues, dear students, on behalf of Gandhi Study Circle, I welcome you all to today's orientation program. Gandhi Study Circle, you must have seen through the slides, we run various initiatives. But I must say, mine and management and stress management, the initiative that was started during the lockdown period, has been one of our most satisfying experiences. The fact that during the time of intense grief, trouble, and stress that we had, this was something that led to, you can say, healing to the pain and the grief that we were undergoing. It definitely it acted as a kind of a catalyst. It allowed us to move away from those, you know, stressful moments and to look at life in a very different, you know, fashion. For this initiative, I can't thank Dr. Sailja Ma'am enough. She has been constantly guiding us, motivating us. At the personal level, I must say that she has been able to, be there at a time when I felt that I needed her the most in terms of motivation, guidance. Though I must say that I am still learning through this exercise, and still mind, as ma'am just said, that it goes with such a pace that it is difficult to control it. But yet we are trying to, you know, imbibe certain discipline through our life, and this initiative, I think, is one of the ways that perhaps we can learn lessons. Dr. Shavana,
the faculty coordinator for this program. She has been working very hard with our students and even conducting sessions without any break. On Sundays, I know the students, you know, sometimes are reluctant, yet we find that a good number of students are coming up and joining this session and deriving, new lessons to their life. And I think that is most important. They are not just seeing as a kind of a value addition in terms of a degree or a certificate that you get by joining certain courses, but it adds, I think, a new meaning to our lives in terms of personality building, in terms of the goals that we set in our lives. I think this is a kind of a push factor. So in that sense, I think this initiative has been a kind of a very distinct contribution of Gandhi Study Circle. And Dr. Sailja, of course, has been the pillar of strength. Our principal ma'am, Dr. Sangeeta, she has been very kind, polite, and always has supported us in all our initiatives. And it is always gratifying to see the institution standing with their faculty members, with their students. So in that sense, I think we have great fraternity at Zakir Hussain College. And that is where we feel always motivated to work constantly, you know, and to learn new things in life. With this, I would like to thank Ishani and, of course, the new students who are going to join this session in the coming weeks. To them, I wish them all the very best, and I'm sure they will draw new meaning and new lessons for their life by this orientation program that we are going to have for them today, and of course the programs that will be carried forward. Thank you so much, all of you, and thank you, Ishani. Thank you so much for your encouraging words, sir. Now we want to show you a video of students who have shared their experiences from attending these classes. I request the technical team to kindly show the video. My name is Shivani, and today I'm going to share my experience of joining mind management classes. I joined mind management classes in 2020 with the ultimate motive to improve my concentration level, because at that moment I was not able to concentrate or focus on my studies at all. My experience with mind management classes has been a wonderful one. Earlier, I lacked confidence within myself and I was not able to focus myself on in my works. My mind was crowded with negative thoughts and I was always concerned about others' perspective on myself. Hey, this is Suraj Chauhan and I'm pursuing bachelor's program course from Zakir Hussain Delhi College, Delhi University, and I'm here to share my experience that I had after attending mind management sessions. So before that, I would like to portray the kind of personality that I had before coming to these sessions. I was a very aggressive person. I was never mentally stable. I have never experienced peace in my life, and I had concentration issues as well. I want to share my feelings about mind management classes. So what I feel before and after joining these classes is that before joining these classes, I feel that my whole body was filled with the trashes of emotions and feelings. It was like overcrowded in my heart and in my mind. मेरा सबसे नमन, मैं जितपाल, आज आप सभी के समक्ष अपने माइंड मैनेजमेंट सेशन का फीडबैक देना चाहूँगा. माइंड मैनेजमेंट सेशन जो है हमारा हमारे जीवन के लिए कितना इम्पोर्टेंट है, या फिर किसी भी पर्सन के लिए कितना इम्पोर्टेंट है. अगर मैं कहूँ कि माइंड मैनेजमेंट जो है किसी एक व्यक्ति को उसमें व्यक्तित्व की भावना डालता है, जो है माइंड कहना गलत नहीं होगा. उसमें हमारे जीवन में जो आने वाली समस्याएं हैं उनको कैसे टेकल करना है, कहीं ना कहीं उनसे रूबरू कराता है ये. Thank you so much. Now,
let me introduce our distinguished speaker for today, Sister Pooja Kansal, who completed her schooling from Delhi Public School, Arkipuram, did her graduation in BCom from Jesus and Mary College, Delhi University, and MBA in Financial Management from Delhi University. She has a vast experience of 15 years as an investment banker in various banks, including the State Bank of India and Axis Bank. Today, she is here to share her decade-long experience in meditation and relaxation techniques. Ma'am, we are glad that you agreed to be a part of this event as the guest speaker, and students are waiting eagerly to get your practical knowledge and application for managing the mind. Over to you, ma'am. Thank you very much. Am I audible? Yes, ma'am. Okay. Om Shanti and good morning. Respected Principal Ma'am, all the teachers, the organizers of the Gandhi Study Circle, and all the lovely students who've joined here today. Ma'am's address was particularly very, very inspiring. And I think the experiences that people have shared, it's wonderful job that you all are doing. You know, at this stage of life, if you have an opportunity like this, where one can, you know, at such an early stage in life, if one can learn how to train the mind, I think it is a great opportunity. Before I start, let's just take 1 minute of silence and just reflect on our life so far. You can keep your eyes open or closed. Just look at your life so far. Your childhood. Just look at your relationship with your parents. Going to school for the first time. Making new friends. One class after the other. Going ahead. Higher classes. Exams. Selection of streams. New friends, discovering yourself, and then getting into a new college. Your life today. All the experiences so far. And now, just visualize what kind of life do I want for myself? For the next few years, what is success and happiness for me? Where do I see myself in the next few years? What is it that I really want? And what is it that is going to make me happy? Om Shanti. Okay, so if we look at our lives, if I look at my life, for instance, and I think for all of us, when we are very small, there is not much to manage, you know, the parents are managing practically everything for us, and we are just very at our purest self, very, very happy. And, you know, with that happiness and with that purity, everything is just happening naturally. And we don't have to really think, you know, don't have to really manage anything much. And just happily things are happening. And then gradually when we go to higher classes, you know, we learn to manage our extracurriculars and our studies. We learn to manage, you know, the work, the time that we have at home. We learn time management. Then we go ahead, we learn to manage our studies properly, where to put in more effort, where to put in less effort. And, you know, gradually when we go further higher up, you know, we go to an MBA college, we learn resource management. Then, you know, when we start working, we learn people management. Then, you know, when we start working, we learn to manage our finances. We learn to manage our home and work. We look at, you know, managing the entire, the work-life balance, which is so much talked about.
we learn to manage that, and gradually we look at managing everything outside, and then we look at managing the pressure at work, we look at managing the, you know, the budgets that we have, and we try and manage everything outside. And after managing so much, and then we have children, and then we say that, you know, we have to manage our home life, we have to manage our children, and managing children itself, so many people come and tell us that the most difficult thing for parents to manage is their children. So when we manage everything outside for so long, and then we come to a point, and then we say, mere ko life mein bahut stress hai, ab mujhe stress management chahiye. So while we were managing everything outside, one thing that we did not manage was our own mind. And that is the reason that we reached... Yeah. Sorry to disturb you. हमारे पास ना हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स भी हैं, तो आप क्या दोनों लैंग्वेजेस यूज कर सकते हैं? या या एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली थैंक्स. सॉरी टू इंटरप्ट. नो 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 प्रॉब्लम एट ऑल. तो बेसिकली क्या होता है कि हम इतना कुछ मैनेज करते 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 हम एक पॉइंट आता है जब हम यहाँ पर इतने फटीग्ड हो जाते हैं, इतने थक जाते हैं कि हम आकर कहते हैं कि मुझे कोई स्ट्रेस मैनेजमेंट सिखा दो. इतना जीवन में स्ट्रेस है कि मेरे से अभी तो ये बिल्कुल हैंडल नहीं होता, एंड वी कम टू अ स्टेज दैट वी जस्ट वांट टू गिव अप, है ना. तो बेसिकली क्या है कि हमने सारा टाइम बाहर सब कुछ मैनेज किया, सब कुछ बाहर मैनेज किया हमने, और हमने इतनी मेहनत की. हम अभी आप लोग अपने एग्जाम्स वगैरह क्लियर करके और प्रेशर्स, एवरीबडी फील्स दैट ऑलरेडी 10th 12th. माय सन फॉर इंस्टेंस इज इन क्लास 10th. वो हमेशा जोक करता है, कोई भी मेरे को मिलता है तो मैं पूछता है, हाँ जी बेटे कौन सी क्लास में हो, तो वो बोलेगा मैं क्लास 10 में हूँ. ओह अच्छा, बोर्ड्स हैं तुम्हारे, अब तो तुमको बहुत पढ़ना पड़ेगा, बस तुम्हें अर्जुन की आंख देखनी है और सिर्फ पढ़ते रहना है. तो ही टेल्स मी कि मम्मा दिस इज द कॉन्वर्सेशन फ्रॉम एवरीवन. तो वो ऑलरेडी हम पहले ही 10th का हमने इतना बड़ा बनाया, 12th का बनाया, और इस बार तो फिर और भी चैलेंजेस आ गए हमारे पास, बोर्ड्स ही हो रहे हैं नहीं हो रहे हैं, सो मेनी चैलेंजेस यू नो विच केम इन. तो करते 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 हम बाहर सब कुछ बहुत ब्रिलियंटली मैनेज करते हैं, हम अपनी पढ़ाई के लिए भी घंटे निकालते हैं, पर एक चीज जो हम मैनेज नहीं करते वो है मेरा मन. वो क्यों मैनेज नहीं करते? वो कहते जो दिखता ही नहीं है, जो मन दिखता नहीं है उसको मैनेज क्या करना है, उसको मैनेज कैसे करना है. तो इट बिकम्स वेरी इम्पॉर्टेंट एक्चुअली, अगर हमने इसको मैनेज कर लिया तो बाहर सब कुछ मैनेज करना बहुत आसान हो जाता है. बट वी हैव टू फर्स्ट अंडरस्टैंड कि मन जो है उसकी शक्ति है क्या. एक्चुअली अगर आप देखो तो जो मन की शक्ति है वो दुनिया की सबसे ज्यादा हाईएस्ट एनर्जी इन द वर्ल्ड है. एक्चुअली अगर अपने आसपास हम सब कुछ देखें, हम बोलते हैं ये दिस इज, इससे हम कुछ भी कर सकते हैं, ये फोन है ना हाथ में, वी हैव द वर्ल्ड इन आवर हैंड्स टुडे, बट हु इज द क्रिएटर ऑफ दिस फोन? हु क्रिएटेड द आइडिया ऑफ द फोन? इट वॉज द माइंड. हम अपने आसपास साइंस के जो भी साधन देखते हैं वो सारे के सारे किसने बनाए? और आज हम कहते हैं मेरा मन जो है वो इसके अंडर है, इसके अंडर मेरा मन है, मतलब मेरी रचना के अंडर, आई एम द स्लेव ऑफ माई ओन रचना. हम ये आज की डेट में हम यहाँ तक आ गए कि जो चीजें हमने ही बनाई हम उनके बिना नहीं रह सकते, हम अपने उन्हीं चीजों के स्लेव हो गए. तो एक्चुअली इफ यू ट्राई एंड अंडरस्टैंड द पावर ऑफ द माइंड, देन इट विल बिकम वेरी ईजी फॉर अस टू अचीव द सक्सेस दैट वी वॉन्ट टू अचीव इन लाइफ, है ना. अब देखो जो भी हमारे आसपास बना है वो एक माइंड ने क्रिएट किया, वो मैंने क्रिएट किया. दूसरा, जो भी मैं अपनी डेस्टिनी चाहती हूँ वो मेरा मन पहले क्रिएट करता है. जैसे कहते हैं ना, सक्सेस इज क्रिएटेड ट्वाइस, फर्स्ट इन योर माइंड एंड सेकेंड टाइम आउटसाइड. तो पहले मेरे मन में मैं एक थॉट क्रिएट करूँगी, मुझे ये करना है. पर क्या होता है कि मन में बहुत सारे थॉट्स हम बहुत सारे और भी क्रिएट कर देते हैं. हाँ करना तो चाहती हूँ, लेकिन लास्ट टाइम तो ये गड़बड़ हो गई थी, पिछली बार तो ऐसे हो गया था, मैंने हर बार में कुछ ना कुछ गड़बड़ हो जाती है, मैं अपने डिसिप्लिन पे तो फोकस कर नहीं सकती, मैं उठती तो हूँ नहीं सुबह. तो ये करते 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 हम इतने सारे डाउट के संकल्प भी क्रिएट कर देते हैं, और फिर कहते हैं कि मेरे संकल्प जो है वो सिद्ध क्यों नहीं हो रहे. बट एक्चुअली अगर हम इस आर्ट को सीख लें कि हम अपने मन को हम क्या थॉट्स क्रिएट करेंगे, वो हम लंबे टाइम तक उसको हम कंसिस्टेंटली क्रिएट करें, तो देयर इज नो रीजन दैट वी विल नॉट सक्सीड.
क्योंकि थॉट्स जो हैं वो ही हमारी डेस्टिनी क्रिएट करते हैं. बिकॉज इफ यू सी द इंटायर चेन, हम जो थॉट्स क्रिएट करते हैं, हर थॉट की एक फीलिंग होती है, हर थॉट से एक फीलिंग जनरेट होती है, और उससे धीरे धीरे मेरा एटीट्यूड बनता है, और जिस एटीट्यूड के आधार पर मैं अपने एक्शन में कर्मा क्रिएट करती हूँ, और हर कर्म का फल मुझे मिलता है, तो हर कर्म के हिसाब से मेरी डेस्टिनी क्रिएट होती है. तो एक्चुअली आई एम राइटिंग माई डेस्टिनी विद माई ओन हैंड्स, और उसका बीच है ये थॉट. तो अगर इस थॉट्स को मैंने मैनेज करना सीख लिया, तो देर इज अ गारंटीड, देर इज यू नो माई माई सक्सेस इज डेस्टिन टू हैपन. तो दैट इज द पावर ऑफ द थॉट, राइट. दूसरा, हम अपने रिश्तों को अगर देखें, इतनी बार हम रिश्तों को हम बाहर, एंड ये अनुभव कहता है कि जिन लोगों को हम अपने आसपास, हमारे कुछ ऐसे रिश्ते होते हैं जिनके साथ हम रहते ही रहते हैं, बहुत क्लोज रिलेशनशिप्स भी हो सकते हैं, बीट एट वर्क, बीट एट होम, एनीवेयर, लेकिन हम उनको चेंज करना चाहें, तुम्हारे कहने से, कुछ भी करने से वो चेंज नहीं हुए. लेकिन अनुभव ये कहता है कि जब हमने अपनी यहाँ से सोच उनके लिए बदली, शुभ भावना रखी, शुभ कामना रखी, तो वो भी बदल गए. तो थॉट्स क्या क्या क्रिएट कर सकता है? थॉट्स मेरी डेस्टिनी खुद की चेंज कर सकता है, मेरे रिलेशनशिप्स को इम्प्रूव कर सकता है, दूसरे लोगों को बदल सकता है. पूरी दुनिया का क्रिएटर ये माइंड है, राइट. पूरी साइंस का क्रिएटर ये माइंड है. तो वंस वी अंडरस्टैंड द इम्पोर्टेंस ऑफ द माइंड, कि कितना कितना इम्पोर्टेंट टूल है, तो फिर वी विल नॉट जस्ट क्रिएट एनी थॉट, वी विल थिंक बिफोर वी थिंक, है ना. तो हमें हमेशा सोचना है कि हम सोचने से पहले भी सोचो कि क्या मैं सोच रही हूँ. माना कुछ भी सोच रहे हैं, आजकल सब कहते हैं थॉट्स आ रहे थे, बहुत नेगेटिव थॉट्स आ रहे थे, जैसे वो कहीं और से आ रहे हैं चल के, जैसे वो किसी और का मन है, इजंट इट. तो मेरा मन अगर है तो मुझे, तो द थॉट्स आर अंडर माय कंट्रोल, तो मैं यहाँ पे राजा हूँ. अगर तो थॉट्स जो हैं वो क्या थॉट्स क्रिएट करने हैं, वो मेरे मन में मेरी मेरी अंडर होने चाहिए, इजंट इट. तो इफ यू अंडरस्टैंड द पावर ऑफ द थॉट, कि संकल्प शक्ति जो है वो दुनिया की सबसे बड़ी पावर है, और जो संकल्प मैं करने वाली हूँ वो सिद्ध होने वाला है. अब अगर मैं बार बार डर का संकल्प क्रिएट कर रही हूँ, ये ना हो जाए, ऐसे ना हो जाए, वैसे ना हो जाए, तो अगर मेरे संकल्पों में भी है अगर, तो फिर उसका होने का चांस थोड़ा सा इंक्रीज हो सकता है. तो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड कि मेरा मन जो है वो किस दिशा में जा रहा है. बहुत इंपॉर्टेंट है चेक करना उसको हर समय कि वो किस दिशा में जा रहा है. ऐसा हो सकता है मैं सुबह मॉर्निंग में बहुत अच्छे संकल्प क्रिएट कर रही हूँ, ये मैं अचीव कर सकती हूँ, ये मुझे करना ही है, पर दिन भर में उसके ऑपोजिट संकल्प क्रिएट कर रहे हैं, तो फिर जो डेस्टिनी मैं चाहती हूँ वो डेस्टिनी क्रिएट नहीं होगी, इजंट इट. तो बेसिकली जब भी हम सोचें, हम ये अंडरस्टैंड करें कि मेरा हर संकल्प मेरी पर्सनैलिटी बनाता है, और उस पर्सनैलिटी से मेरी सक्सेस डिटर्मिन होती है. तो इसलिए इट बिकम्स वेरी इंपॉर्टेंट टू मैनेज द माइंड. अब माइंड जो है, जैसे मैम ने, प्रिंसिपल मैम ने शुरू में बहुत इंटरेस्टिंगली बोला कि जैसे घोड़ा है वो भागे जा रहा है. अब इतने टाइम से तो यही हुआ, दो चीजें हो सकती हैं, या तो मेरा मन मुझे कंट्रोल करेगा, या मैं अपने मन को कंट्रोल करूंगी. अभी तक क्या था कि हम ऐसे कोई नेगेटिव नहीं संकल्प क्रिएट कर रहे थे, जानबूझ के हम कुछ नेगेटिव नहीं सोच रहे थे, लेकिन हमारी अवेयरनेस ही नहीं थी कि ये इतना बड़ा रिसोर्स है जिसको मुझे मैनेज करना है. तो मैंने उसको छोड़ दिया, मेरे को पता ही नहीं मुझे उसको मैनेज करना है. तो जब मुझे पता ही नहीं मुझे उसको मैनेज करना है, तो वो उसने मुझे मैनेज करना शुरू कर दिया. तो किस टाइप के थॉट्स आने शुरू, हमारी भाषा कैसी हो जाती है, हमारे थॉट्स ऐसे वाले आने शुरू हो गए, राइट. तो इस चीज का बहुत ध्यान रखना है कि अगर हमने अपने मन को मैनेज करने का एफर्ट नहीं किया, तो वो हमें मैनेज कर लेगा, और फिर उससे बहुत कुछ फिर ऊपर नीचे लाइफ में होता रहता है. तो जब अब हम जैसे आगे जीवन में आते हैं, अभी तो खैर हम लोगों को, फॉर मी फॉर इंस्टेंस, द स्ट्रेस बिगन व्हेन यू नो व्हेन द वर्क प्रेशर वाज सो मच एंड देन यू हैड किड्स एट होम एंड ऑल ऑफ दोस थिंग्स. पर आजकल बच्चे बच्चे हमको कहते हैं कि हमारे को बहुत स्ट्रेस है जीवन में, जो जो टाइम एक्चुअली में बिल्कुल ही हैप्पी, बिल्कुल ही पीसफुल, बिल्कुल ही यू नो वैसा होना चाहिए था. तो एक्चुअली हम भी स्ट्रेस पे अंडरस्टैंड करें कि स्ट्रेस कैसे आता है. स्ट्रेस बेसिकली इज इक्वल टू प्रेशर अपॉन रेजिलियंस. प्रेशर या अनसर्टेनिटी लाइफ में जब होती है, तो जितनी प्रेशर बढ़ेगा
जितनी लाइफ में अनसर्टेनिटी बढ़ेगी, और ये दोनों चीजें हमने लास्ट 2 ईयर्स में बढ़ते हुए देखी हैं। तो जितना प्रेशर बढ़ेगा, अनसर्टेनिटी बढ़ेगी, उतना स्ट्रेस बढ़ेगा। पर ये सिर्फ एक न्यूमरेटर है, जो उसका डिनोमिनेटर है, जिसका नाम है रेजिलियंस। स्ट्रेस इज प्रेशर अपॉन रेजिलियंस। तो रेजिलियंस मतलब क्या? द पावर ऑफ द सोल, मेरे मन की शक्ति कितनी है। तो अभी तक हमने डिनोमिनेटर को इग्नोर कर दिया था, हमने डिनोमिनेटर पे वर्क ही नहीं किया, हमें पता ही नहीं कि ये एक ऐसी शक्ति है जिसको हम मैनेज कर सकते हैं। तो जितना हम अपने मन को कंट्रोल करेंगे, जितना हम अपने मन को पॉजिटिव थॉट्स देंगे, उतना फिर हमारा जो स्ट्रेस लेवल है वो कम होता जाएगा। तो एक्चुअली में ऊपर वाला जो न्यूमरेटर है वो हमारे कंट्रोल में है नहीं, तो उसको कंट्रोल करना, उसके लिए विश लिस्ट रखना कि ये चेंज हो जाए, वो नहीं होने वाला है ना। लेकिन जो मेरे कंट्रोल में है, मेरा मन है ना, और किसी का मन तो नहीं है, इट्स माय माइंड। तो मेरा मन अगर है तो वो मेरे कंट्रोल में है, तो फिर माय स्ट्रेस इज समथिंग व्हिच इज गोइंग टू बी मैनेज्ड बाय मी, इजंट इट। तो अभी हम करंट सिचुएशन को देखते हैं। लास्ट सम टाइम में कोविड में हमने लास्ट 2 ईयर्स में क्या देखा, दैट लॉट ऑफ अनसर्टेनिटी हैपेंड। एंड लाइक आई सेड कि हम लोग बाहर सब कुछ बहुत अच्छा मैनेज करते हैं, तो जब ये कोविड सिचुएशन आया, आई थिंक द फर्स्ट इंडस्ट्री विच मैनेज्ड एवरीथिंग वेरी वेल आउटसाइड वाज द एजुकेशन इंडस्ट्री। स्कूल्स, कॉलेजेस जो भी होंगे, वो सारे के सारे एकदम से कैसे हुआ, एकदम से सारे के सारे ऑनलाइन आ गए, प्लेटफॉर्म्स सारे के सारे आ गए, एक के बाद एक प्लेटफॉर्म्स इम्प्रूव होते गए, और जो हम एजुकेशन ऑफलाइन करते थे वो एकदम से ऑनलाइन हो गई। और इट वॉज अ नेचुरल प्रोग्रेशन, वाइल उसमें जो भी टीचिंग प्रॉब्लम्स आई होंगी, बट हमने बाहर बहुत अच्छा मैनेज किया। टीचर्स ने इतनी जल्दी, जबकि टेक्नोलॉजी, बच्चे तो बहुत जल्दी अडाप्ट कर रहे हैं आजकल, पर टीचर्स ने भी एफर्ट करके उस टेक्नोलॉजी को अडाप्ट कर लिया, वे ऑफ चेकिंग द यू नो चेकिंग द थिंग्स को अडाप्ट कर लिया, एग्जाम्स वे ऑफ टेकिंग द एग्जाम्स डिफरेंट हो गया, उसको अडाप्ट कर लिया। तो इतना कुछ हमने बाहर अडाप्ट कर लिया, लेकिन जो हमने एक चीज जो नहीं की वो थी यहाँ पर मन को मैंने मैनेज नहीं किया, तो फिर उससे प्रॉब्लम्स आई। अब इतने सारे बच्चे अभी तक भी रिजिस्ट करते हैं, ऑनलाइन क्लासेस में ऐसा है, ऑनलाइन क्लासेस में वैसा है, कंसंट्रेशन नहीं होता, वी आर फेसिंग लॉस ऑफ इंटरेस्ट। हमारा जैसे फॉर इंस्टेंस माय सन इज इन क्लास 10th एंड दिस लॉकडाउन हैपेंड 9th, 10, 2 साल हो गए। तो मोस्ट ऑफ द पेरेंट्स, नाउ आई एम इन दोस पेरेंट्स ग्रुप्स ऑल्सो, तो पेरेंट्स क्या बोलते हैं, हमारे बच्चों का तो बेस ही नहीं बना साइंस का, अब आगे साइंस लेनी है, कैसे होगा, कॉन्सेंट्रेशन लेवल्स तो बच्चों का है ही नहीं, वी हैव टू कीप चेकिंग, ये लोग क्लास में अटेंड कर रहे हैं कि कुछ और कर रहे हैं। तो एक्चुअली में जब तक हम इस सिचुएशन को एक्सेप्ट नहीं करते, तो हमारे यहाँ से कुछ एक नेगेटिव एनर्जी रेडिएट होती जाती है, और फिर उससे क्या होता है कि वी आर नॉट एबल टू परफॉर्म वेरी वेल। पर जब हम अपने माइंड को मैनेज करना सीख लेते हैं, जब हम अपने मन को यू नो वी टेक आउट टाइम मेडिटेटिंग, तो फिर उससे क्या होता है, एक पावर ऑफ एक्सेप्टेंस आ जाती है। We learn to accept the situation as it is. अब वो एक मेरे लिए तो नहीं है, जो प्रॉब्लम है वो एक मेरे लिए तो नहीं है, that problem is actually for everyone. तो जो concentration का problem है, या जो जो efficiency, या जो मेरी sincerity होनी चाहिए थी ideally, normal regular school या college going में, वो अगर 100 थी, तो अभी अगर 80 है या 70 है, तो then that is a given for almost everyone, isn't it? तो उसमें उसको रिजेक्ट करके, उसको ना एक्सेप्ट करके, तो व्हाट इज हैपनिंग इज कि आई एम गेटिंग मोर एंड मोर डिस्टर्ब्ड बाय द सिचुएशन, जो एनी विच वे मेरे कंट्रोल में नहीं है, एंड बाय अगेन एंड अगेन क्रिएटिंग दैट थॉट कि अब क्या होगा, ऐसे कैसे होगा, व्हाट इज हैपनिंग इज दैट मेरा मन की जो शक्ति है वो इसमें इतनी डिप्लीट हो जाती है कि जब फिर मैं पढ़ने बैठूं तो फिर आई एम डिस्ट्रैक्टेड, बिकॉज इतनी सारी थॉट्स में मैंने इतना कुछ डिप्लीट कर दिया, isn't it? So basically we need to work on our mind, and also another thing that happened was aspas ka vibration jo hai wo bahut hi heavy vibration raha hai, a vibration of fear, a vibration of you know right hoga nahi hoga, uncertainty hai, to us atmosphere se baki sab bhi niche ho rahe hai, isn't it? To हम जब अपने माइंड को मैनेज करते हैं, हम मेडिटेशन सीखते हैं, तो उससे ये एडवांटेज हो जाता है कि हम अपने आप को
बेसिकली उस माहौल से वी गेट द पावर टू डिटैच फ्रॉम वट एवर इज हैपनिंग आउटसाइड. बाहर का जो तनाव भरा माहौल है, जैसे एक आंधी आ रही है बहुत जोर से, आप सोचो, और उसमें मेरा मन भी बड़ा कमजोर है, मतलब मैं फिजिकली बहुत वीक हूँ और बहुत जोर से आंधी आ रही है, तो क्या होगा, इज अ चांस कि मैं उड़ जाऊंगी साथ में. पर अगर आसपास आंधी आ रही है और मैंने अपने मन पर वर्क किया हुआ इधर, है ना, तो फिर क्या होगा, भले आई हैव द पावर कि बाहर की सिचुएशन से मैं डिटैच होकर मैं राइट थॉट क्रिएट कर सकती हूँ, और फिर राइट थॉट क्रिएट करने से मेरी डेस्टिनी कोई और होगी. राइट है, राइट शबाना जी, हाउ मच टाइम डू आई हैव? अनदर हाफ एन आवर मैम, यू हैव टाइम, आप आपके पास है, टाइम आप है. ओके, हाँ बिल्कुल. सो व्हाट आई वाज सेइंग इज दैट हम लोग अपने ज्ञान में बहुत अच्छी सी एक चीज सीखते हैं कि जितना हम प्रश्नचित होते हैं ना, उतना हम प्रसन्न नहीं हो सकते कभी भी लाइफ में. तो जितने ये क्वेश्चंस हम करेंगे, ये कब तक ऑनलाइन चलेगा, ये वाला एग्जामिनेशन का पैटर्न राइट नहीं है, टीचर्स का ये बनाने का तरीका इंटरेस्टिंग नहीं है, ये स्कूल की जैसे ये ऐसा क्यों है, ये वैसा क्यों है, जब तक हम इसको क्वेश्चन करते रहेंगे तब तक हम सोल्यूशन ओरिएंटेड नहीं हो पाएंगे. क्योंकि जब तक ये माइंड यहाँ पर साइलेंट नहीं होगा, तब तक इट इज गोइंग टू बी वेरी डिफिकल्ट फॉर अस टू फाइंड द राइट सोल्यूशन. तो बहुत इंपॉर्टेंट है आज के टाइम में, इतने अनसर्टन माहौल में, जो भी चीजें हो रही हैं उसको एक्सेप्ट करते जाना. और सिर्फ ये कहने से नहीं होगा, चलो जी एक्सेप्ट कर लो, आसपास के लोग हैं, चलो जी एक्सेप्ट कर लो. इसके लिए यू नीड अंडरस्टैंडिंग एंड यू नीड पावर, एंड दैट विल कम व्हेन यू टेक आउट टाइम एवरी डे फॉर मेडिटेशन, इजंट इट? दूसरा क्या होता है कि हम जब ऐसी चीजें आती हैं जो अभी इस माहौल में आए, हम बड़े बड़े वर्ड्स इस्तेमाल करने शुरू कर देते हैं. चैलेंज आया बहुत बड़ा लाइफ में, आपको पता है हमारी तो 12th थी, हमारे तो बोर्ड ही नहीं हुए, हम तो लास्ट तक, इतना क्राइसिस हो गया बहुत बड़ा, इट्स अ हैवॉक हमारी लाइफ में, तो हैवॉक. तो जितना बड़ा हम उसको नाम देते जाएंगे, उतना हम एक जो सिचुएशन है, एक्चुअली वो एक सिर्फ परिस्थिति है, इट इज अ सिचुएशन, जितना हम बड़ा उसको नाम देते जाएंगे उतना वो हमारे लिए डिफिकल्ट होती जाएगी मैनेज करने के लिए. जैसे परमात्मा हमको बहुत अच्छी बात सिखाते हैं कि पहाड़ को राई बना दो और राई को भी रुई बना दो, मतलब मेक इट सो लाइट दैट यू कैन इजीली मैनेज इट. फिर रुई तो उठा सकते हैं ना, पहाड़ नहीं उठा सकते, रुई तो उठा सकते हैं, इजंट इट? तो जितना हम बाहर की बात को ओके हल्का, ये सिचुएशन है सबके लिए, एंड मुझे अपने माइंड को मैनेज करके इस सिचुएशन में जो बेस्ट है वो करना है. इनफैक्ट ऐसा नहीं है कि लास्ट का सिर्फ प्रॉब्लमेटिक ही रहा है, एक्चुअली आई थिंक बच्चों ने बहुत अच्छा कोपिंग स्किल भी इतना इम्प्रूव करके दिखाया. अभी तक क्या अपॉर्चुनिटी नहीं होती थी कुछ, सेम टू सेम चलता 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 चलता, कभी ऐसा कुछ आया ही नहीं कि बच्चों को भी यू नो कोप करना. नॉट सेइंग व्हाट हैपेंड इज गुड और बैड, व्हाट आई एम ट्राइंग टू से इज दैट द चिल्ड्रन हैव ऑल्सो लर्न टू अडेप्ट टू डिफिकल्ट सिचुएशंस. कुछ भी अगर आएगा तो आप लोग अभी से ही सीख रहे हो कि कभी भी चैलेंजेस, जिसको हम चैलेंज बोलते हैं, वो आए तो उसको लाइफ को मैनेज कैसे करना है. तो एक तो ये है कि उसको बात को बड़ा नहीं बनाना है, बात सिर्फ बात होती है, बात का कोई साइज नहीं होता कभी भी, पर मेरे मन की स्थिति का साइज होता है, वो बड़ी या छोटी होती है, उस हिसाब से डिपेंड करेगा कि मैं उस प्रॉब्लम को क्रॉस कर जाऊंगी या नहीं, मैं लाइफ में सक्सेसफुल होंगी या नहीं होंगी, इजंट इट? अब Another problem which came in these times, last couple of last 2 years, बच्चों का जब हम Zoom is one click away, जहाँ पे आपकी स्कूल की कॉलेज की क्लासेस रही हैं, अगले क्लिक पे आपका नेटफ्लिक्स है, उसके अगले क्लिक पे आपका जो भी इंस्टा है, आपका एनिमे है, आपकी गेमिंग है, तो इट हैज बिकम वेरी इजी कि चलो अभी तो 2 क्लासेस के बीच में ब्रेक है, लेट मी जस्ट सी दिस. फिर पता चल रहा है जी 1 क्लास तो मिस ही हो गई, हम तो उसी में खोए रह गए. फिर देन धीरे धीरे हमको लगता है ये तो बड़ा इंटरेस्टिंग है, वीडियो ऑफ कर दो, लाइफ तो बड़ी सिंपल है, इजंट इट? अब फॉर इंस्टेंस अभी आई कैन हार्डली ऑल द एवरीबडीज वीडियोस ऑफ नाउ, एवरीबडी हैज अ चॉइस. इस समय सबकी चॉइस है कि मैं बैठ कर एम आई ट्राइंग टू अंडरस्टैंड एनीथिंग, कि मैं इसको अपने जीवन में कुछ लेके जाऊं, या समबडी कैन से ओके प्रेजेंट तो लगी हुई है, लेट मी जस्ट गो एंड वॉच जो मेरा अगला एपिसोड बचा हुआ था उस सीरीज का, मैं वो देखाऊं. Isn't it? It's very easy to get tempted. हमारे टाइम्स में ये सब नहीं था, हमारे टाइम्स में ना फोन थे, हमारे पास कंप्यूटर भी नहीं था. आई एम टॉकिंग अबाउट 20 25 इयर्स अगो व्हेन वी ग्रेजुएटेड आउट, तो ये सारे टेम्पटेशंस नहीं थे.
बिल्कुल भी नहीं थे, ठीक है ना। तो हार्डली एक चैनल होता था जिसमें एक फैमिली शो, हम लोग टाइप का एक फैमिली शो होता था जो सब लोग इकट्ठे बैठ के देखते थे, इजंट इट। सो वो प्रेशर कभी ऐसे नहीं था। तो इसलिए जो आजकल आप बच्चों की जो प्रॉब्लम्स हैं वो हम लोगों ने उस टाइम पे कभी देखी नहीं। जो व्हाट आई सी इन द चिल्ड्रन ऑफ दिस एरा, यू नो माय चिल्ड्रन एंड यू नो सो मेनी अदर चिल्ड्रन अराउंड, तो वो प्रॉब्लम्स क्यों आए, वी हैव टू ऑल्सो फर्स्ट अंडरस्टैंड कि ये सब क्यों आ रहा है, देन वी विल बी एबल टू फाइंड द सोल्यूशन कि अभी करना क्या है। तो ये जब बहुत ईजी है ना कि अभी एक क्लिक किया, अगले क्लिक पे मैं कुछ भी देख रही हूँ, अभी ये हो गया, स्कूल खत्म हो गया, अब तो मेरे पास सबमिशन तो अभी करना नहीं है, सीधा 2 महीने बाद करना है, तो अभी करने की क्या जरूरत है, अभी आराम से अपना देखो, अभी तो एग्जाम्स बहुत दूर है। तो व्हाट हैपेंस इन दिस एंटायर प्रोसेस इज कि मेरा डिसिप्लिन गोज हेवायर। जो पहले स्कूल में जाके था, देयर वाज अ फिक्स्ड टाइम जब मैं स्कूल जाती हूँ, देयर वाज अ फिक्स्ड टाइम जब मैं स्कूल से आती हूँ, एंड देयर इज अ फिक्स्ड थिंग कि मुझे ये करना है, वो उठने बैठने का पूरा गया। एंड देन वी हियर ऑल दीज न्यू टर्म्स, मुझे तो जूम फटीग है, आई एम जूम फटीग्ड, मतलब मैंने तो ये टर्मिनोलॉजी नहीं सुनी थी वेरी ऑनेस्टली, मतलब रिसेंटली समबडी टोल्ड मी जूम फटीग, आई वाज लाइक अच्छा ये भी है आजकल। सो पीपल से स्क्रीन टाइम इश्यूज तो है ही है, फिर किसी का यू नो किसी को बहुत हेडेक्स हो रहे हैं, किसी को कॉन्सेंट्रेशन इश्यूज तो प्रैक्टिकली अक्रॉस द बोर्ड है, फिर सब बोल रहे हैं कि मुझे बहुत ओवर थिंकिंग है, मेरा मन तो रुकता ही नहीं है, सोचता ही जाता है सोचता ही जाता है, मेरे को नींद नहीं आती रात को, कहते हैं कि मेरा मन इतना सोचता है कि आई एम नॉट एबल टू स्लीप बिफोर 12, 1, 2, और उसमें भी मुझे कुछ ना कुछ, जब तक मैं ये सीरीज देखू ना तब तक मुझे नींद नहीं आती, और फिर मैं वो देखते देखते वो फोन को देखते देखते ही सो जाता हूँ, हाथ में उठ सुबह उठो तो हाथ में फोन ही है। एंड देन द मॉर्निंग कैसे स्टार्ट हो रही है, मॉर्निंग में भी उठते ही अच्छा आज तो क्लास नहीं है तो चलो फर्स्ट क्लास इज लेटर ऑन, तो चलो जी अभी तो ब्रश नहीं किया बट चलो जी थोड़ा सा तो देख लेते हैं कि व्हाट्सएप पे क्या है और किसने अपनी पोस्ट क्या क्या डाली है, उतना तो देख लो उतना तो, फिर देन 5 मिनट्स इज वट एवर टाइम। सो विद ऑल दिस व्हाट इज हैपनिंग इज ये सब चीजें जो मैं बोल रही हूँ कि ओवर थिंकिंग ये सब चीजें और भी बहुत सारी चीजें, मतलब वी हैव लर्न टू पोस्टपोन थिंग्स, जो हम पहले रेगुलर करते थे हम सब कुछ पोस्टपोन करते जा रहे हैं, और फिर जब हम पोस्टपोन करते हैं तो फिर धीरे धीरे प्रेशर बिल्ड हो जाता है, लास्ट में हम कहते हैं कर लेंगे, पर जब लास्ट में आता है क्योंकि पहले ही इतना प्रेशर था, और जब लास्ट में जब पूरे साल ढंग से कुछ किया नहीं, और फिर क्या होता है प्रेशर का प्रेशर कुकर हो जाता पूरा, इजंट इट। और फिर हम सोचते हैं अब हम क्या करें, फिर हम सोचते चलो किसी ना किसी तरीके से बस ये एग्जाम्स निकालो, अगली बार तो पक्का नहीं करेंगे, एंड देन वी आर बैक टू स्क्वायर वन, इजंट इट। तो अब यू हैव टू अंडरस्टैंड ये सारी प्रॉब्लम्स, ये आपके ये सारी प्रॉब्लम्स आपका जो रजिस्ट्रेशन फॉर्म के लिए जो था उसमें भी ये सब प्रॉब्लम्स हाईलाइटेड थी कि एंड आई थिंक दैट मोस्ट चिल्ड्रन आर फेसिंग दिस टुडे। अब इसका कॉज क्या है, जस्ट थिंक कि इसका कॉज क्या है, पढ़ाई तो हमने भी किया है, हमने भी तब उस टाइम ये सब क्रॉस किया, बट लाइक आई सेड वी डिडंट हैव दिस काइंड ऑफ प्रेशर्स, सो व्हाट वाज आई द माइंड, यू नो व्हाट वाज आई कंज्यूमिंग एट दैट टाइम एंड व्हाट एम आई कंज्यूमिंग टुडे। आज की डेट में अगर मैं इसको ये अब इसका फूड क्या है, इसका फूड है जो भी इसको मैं इंफॉर्मेशन दे रही हूँ दिन भर, जो भी ये खा रहा है इन टर्म्स ऑफ रीडिंग, इन टर्म्स ऑफ लिसनिंग, इन टर्म्स ऑफ व्यूइंग, व्हाट एवर दैट आई एम डूइंग इन टर्म्स ऑफ दीज थ्री थिंग्स इज गोइंग इनसाइड हियर। और फिर जैसा इनपुट होगा वैसा ही आउटपुट होगा। अब जैसे मैं सालों साल जंक फूड खाऊं, बाहर की चाट पकौड़ी, ऑल ऑफ दैट आई कीप हैविंग द होल टाइम, तो व्हाट इज गोइंग टू हैपन, माई हेल्थ इज नॉट गोइंग टू बी ग्रेट, विद द फर्स्ट इन्फेक्शन आई एम गोइंग टू गेट सिक। ऐसे ही जब आई एम हियर गोइंग टू कंज्यूम गेमिंग जिसका इतना स्पीड है, मतलब आई थिंक द नंबर ऑफ स्क्रीन पे जितना फास्ट वो है, इट इज गोइंग टू मेक माई माइंड रन एट मोर देन 60,000 थॉट्स पर मिनट। इफ आई एम गोइंग टू कंज्यूम अग्रेशन, चाहे वो पिक्चर में ही है, चाहे वो एनिमे में ही है, चाहे वो गेमिंग में ही है, जिसमें भी है, इफ आई एम गोइंग टू कंज्यूम जेलसी, इफ आई एम गोइंग टू कंज्यूम रिवेंज, देन ऑल दिस इज बिकमिंग माई पर्सनैलिटी। सो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि मैं स्पिरिचुअली यहाँ पर क्या खा रही हूँ, रोज मैं क्या देख रही हूँ, मैं क्या पढ़ रही हूँ, बिकॉज मेरे थॉट्स उसके बेसिस पे ही होने वाले हैं। जब हम हमारे टाइम की मूवीज होती थी ना, तो एक सीन भी पूरा जो शॉर्ट होता था वो इफ आई डोंट नो इफ यू कैन मेक आउट अ डिफरेंस, स्लो होता था बहुत, कितने स्क्रीन्स पर मिनट, मतलब पर
एक सीन में भी, अभी तो क्या है कि एक सॉन्ग में भी दे आर खट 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 विद इन अ सेकंड दे आर फाइव यू नो व्यू फाइव व्यूज ऑन द स्क्रीन. तो आप सोचो आपका माइंड कितनी तेज भागेगा अगर आप ये चीजें कंज्यूम करते जाओगे तो. सो वेरी इंपॉर्टेंट कि मैं यहाँ पर क्या खा रही हूँ, व्हाट एम आई कंज्यूमिंग इज गोइंग टू डिटरमिन व्हाट इज गोइंग टू बी द स्टेट ऑफ माई माइंड. तो जो कॉन्सेंट्रेशन इश्यूज लोगों को हो रहे हैं, जो ओवर थिंकिंग लोगों को हो रही है, आप वही सोचोगे ना जो आप यहाँ पे अंदर कंज्यूम कर रहे हो. ऑल्सो मोर इम्पोर्टेंट विद इन दिस इज रात को सोने से पहले व्हाट एम आई रीडिंग, व्हाट एम आई डूइंग. पहले क्या होता था, सबके घर में रात को 9:30 10 लाइटें ऑफ हो जाती थी और सोना ही होता था सबको, तो ये वाली प्रॉब्लम्स भी नहीं थी. अभी क्या है कि पेरेंट्स भी क्या क्या के थक गए, कितनी देर तक वो भी जगेंगे, कब तक वो भी बोलेंगे. तो फिर रात को सोते टाइम अगर मैंने ऐसा कुछ देखा तो आप ये समझ लो कि लास्ट थॉट जो मैंने ली वो 6 घंटा आपके माइंड में रिवॉल्व करने वाली है, आपके सबकॉन्शियस माइंड में डीपली पेनेट्रेट करने वाली है. वो पहले हम बच्चे थे ना तो हम कहते थे हॉरर मूवी देखेंगे लेकिन रात को नहीं देखेंगे, रात को फिर मेरे सपने आते हैं. वाई? बिकॉज दैट अंडरस्टैंडिंग वॉज देयर कि जो मैं सोचती हूँ रात को वो फिर रात को पूरे घूमेगा ऐसे, इजंट इट? तो अभी भी जो हम देख रहे हैं वेरी इंपॉर्टेंट कि कम से कम रात को तो मैं सात्विक इन्फॉर्मेशन ले लूँ सोने से पहले. एंड अगेन द फर्स्ट थिंग दैट वी व्हेन वी गेट अप इन द मॉर्निंग द फर्स्ट थिंग दैट वी आर सॉर्ट ऑफ सीइंग. अब आजकल उठते ही अगर आई एम गोइंग टू सी सोशल मीडिया, अच्छा ये यहाँ घूमने गया है ये, और इसकी फेसबुक पे पिक्चर देखी तुमने, ये तो यहाँ घूमने गया है, ये तो वहां घूमने गया है, वो तो बर्फ में है, हम यहाँ बैठे एग्जाम एग्जाम्स अभी है भी इतने दूर, हम यहाँ बैठे बंद कमरे में बैठे हैं, वो बर्फ में घूम रहा है, वो बर्फ देख रहा है. सो दिस इज एंड यू नो दिस इज एंड दिस इज द कंपेरिजन इज स्टार्टिंग इन द मॉर्निंग. और जो आपका ब्लॉटिंग पेपर है यहाँ पर, इट्स लाइक अ ब्लॉटिंग पेपर, सब कुछ एब्जॉर्ब कर लेता है मॉर्निंग में. और फिर आपको यहाँ पे ये फीलिंग जनरेट हो रही है कि मैं तो डिप्राइव्ड, वो तो डिसकंटेंटमेंट यहाँ पर भर रही है, और फिर ये सारी की सारी प्रॉब्लम्स. और फिर जब इन सब रीजंस के कारण, कंसंट्रेशन कम होने के कारण, यू नो अपना पूरा डिसिप्लिन, लैक ऑफ डिसिप्लिन के कारण, ओवर थिंकिंग के कारण, फिर जब मेरा परफॉर्मेंस नहीं होती तो फिर मैं लो एस्टीम में चली जाती हूँ, लो सेल्फ एस्टीम में, मेरा तो रिजल्ट नहीं आया, मेरे से तो होता ही नहीं, अभी ऑनलाइन का टाइम कैसे बीतेगा, मेरी परसेंटेज तो हमेशा के लिए इफेक्ट हो जाएगी. एंड देन आई गो इनटू दैट ब्लैक होल, और फिर मैं और कॉम्प्लिकेट करते करते फिर मुझे लगता है मैं इससे बाहर कैसे आऊं. फिर हम कहते हैं काउंसलर के पास चलते हैं, वही मुझे थोड़ा सा हेल्प करेगा. बट एक्चुअली मैं अपनी लाइफ के लिए सबसे इम्पोर्टेंट काउंसलर किसके पास जाना है, खुद के पास जाना है, खुद के पास जाना है, खुद को बताना है कि सोचना क्या है, खुद को बताना है कि अपने माइंड को कि मुझे हर मिनट क्या सोचना है, हर मिनट कैसे बोलना है, और उस राइट थॉट के बेसिस पे कैसे कर्म में आना है. राइट है? आई डोंट नो, आई एम श्योर आप में से कई बच्चे तो होंगे जिनको ये वाली इश्यूज, ये वाली प्रॉब्लम्स लोग सुनी होंगी या एक्सपीरियंस की होंगी, इजंट इट? सो बेसिकली अब क्या लगता है आप लोगों को, व्हाट इज द सोल्यूशन? सिस्टर व्हाट? पूजा, हाँ जी, हम लोग कुछ क्वेश्चंस भी ले सकते हैं। ओके. तो ये चैट बॉक्स में कुछ क्वेश्चंस हैं ईशानी, या इफ या वन ऑफ यू कैन, अगर सिंस आई वाज बिजी स्पीकिंग, सो इफ एनीवन वन कैन कलेक्ट दोस ये क्वेश्चंस एंड आस्क. आपने अगर ये इसको कर लिया हो खत्म, तो हम क्या मतलब या 5 मिनट्स, स्टार्ट। जस्ट 5 मिनट्स मोर, जस्ट टू रैप अप इन टर्म्स ऑफ सॉल्यूशन. अभी क्या क्या है? हाँ तो आप ठीक है, तो आप ये कर लीजिए, उसके बाद हम कुछ 10 मिनट क्वेश्चंस ले लेंगे। राइट, सो लास्ट 5 मिनट्स. तो बेसिकली सोल्यूशन सोल्यूशन क्या है अब इस चीज का? यू नो वी वॉन्ट टू परफॉर्म, वी वॉन्ट टू बी हैप्पी, इजंट इट? दैट्स अ यूनिवर्सल थिंग दैट ऑल ऑफ अस वॉन्ट. और हमने रीजंस भी देख लिए कि हम कहाँ पे फंसे, इजंट इट? तो अभी उसको हमें सोल्यूशन हमें कैसे लेना है इज वॉट वी नीड टू थिंक. तो फर्स्ट थिंग इज हम अपने अंदर इंफॉर्मेशन क्या ले रहे हैं उसका बहुत ध्यान रखना है. लाइक आई सेड, यू विल हैव टू मेक अ टाइम टेबल, रिस्ट्रिक्ट द स्क्रीन टाइम मेजरली, रिस्ट्रिक्ट वॉट वी आर वॉचिंग, एंड वेरी इंपॉर्टेंटली अग्रेशन. बहुत बच्चे कहते हैं आजकल उनको गुस्सा आना नहीं होता, लेकिन हमको पता नहीं कहाँ से आ जाता है. वो कहाँ से आ जाता है? जो आप देख रहे हो वो उससे आ जाता है, ठीक है ना? तो जो इन्फॉर्मेशन जो हम खाना खा रहे हैं, इसका भोजन, वो बहुत इंपॉर्टेंट आपको देखना है. अर्ली मॉर्निंग
हम बच्चे आजकल पढ़ते कब है, रात को पढ़ते हैं, कहते हैं कि रात को सब सन्नाटा होता है, आराम से पढ़ाई होती है, ठीक है ना। बट एक्चुअली में क्या होता है, ये वाली क्लॉक का तो टाइम हो जाता है, माइंड की क्लॉक तो कहती है मुझे सोना है। आप कहते हो नहीं नहीं रात को ही तो मजे हैं पढ़ने के, बीच बीच में लाउड म्यूजिक भी लगा लो, कुछ भी कर लो, इजंट इट। तो जब ये माइंड कहता है कि मुझे सोना, और उस टाइम क्या होता है कि बाहर का एनवायरनमेंट बहुत तमो प्रधान होता है, इट्स वेरी, वी ऑल नो इन द सिटी लाइफ रात का समय में क्या क्या होता है, इजंट इट। तो वो टाइम जो है बाहर की वाइब्रेशन इतनी नेगेटिव है कि इट इज नॉट द बेस्ट टाइम टू स्टडी। एक्चुअली द बेस्ट टाइम टू स्टडी इज इन द मॉर्निंग व्हेन द एनर्जी इज एब्सोल्युटली प्योर। तो ट्राई एंड शिफ्ट योर दिस थिंग टू फ्रॉम नाइट स्टडिंग टू मॉर्निंग स्टडिंग। अब जो बीच बीच में आप लोगों को जूम फटीग होता है या बीच बीच में ये सब होता है, लाइक आई सेड स्ट्रेस इज प्रेशर बाय रेजिलियंस। तो ये रेजिलियंस फैक्टर जो है इसको बढ़ाना कैसे है, एक तो है ही है कि आपको रेगुलरली माइंड मैनेजमेंट के लिए टाइम निकालना पड़ेगा अपने लिए, चाहे आप खुद करो, चाहे आप ज्वाइन करो, चाहे आप किसी की हेल्प लो, चाहे सीख के फिर खुद करो, विच एवर वे यू डू इट, बट आपको उसके लिए टाइम निकालना पड़ेगा। बिकॉज जैसे जैसे फिजिकल हेल्थ होती है, जैसे पढ़ाई होती है, पढ़ाई क्या करते हो आप, सारे साल पढ़ोगे तो लास्ट में प्रेशर नहीं आएगा, सारे साल अपनी फिजिकल हेल्थ का ध्यान रखोगे तो एग्जाम टाइम में बीमार नहीं होगे, ऐसे ही सारे साल रेगुलरली कंसिस्टेंटली अगर इसका ध्यान रखा होगा, राइट थॉट्स क्रिएट की होंगी, अपने आप को आपको एनर्जाइज किया होगा, तो फिर एग्जाम टाइम में ना नर्वस होगे, ना स्ट्रेस आएगा और राइट रिस्पॉन्स जनरेट होगा। इसलिए उसके लिए कंसिस्टेंटली आपको अपने लिए यहाँ पर टाइम निकालना पड़ेगा, ठीक है। सोने से पहले गिव अ डे क्लोजर, जो भी चीजें हैं सही हुई गलत हुई भगवान को अर्पण कर दो, क्लोज द चैप्टर, पुट अ फुल स्टॉप एंड देन स्टार्ट द न्यू डे। उसको कैरी फॉरवर्ड नहीं करो नेक्स्ट डे पे, जो गलतियां भी अगर हो गई तो जस्ट सरेंडर, ठीक है। सो ब्रॉडली दैट, एंड आई थिंक बाकी चीजें भी होती हैं, जैसे आप एक्स्ट्रा करिकुलर्स होती हैं, आप थोड़े से एक्स्ट्रा करिकुलर्स कर सकते हो, जितने भी आप घर पे कर सकते हो, मीन्स यू कैन डू दैट, राइट। एंड आप और भी जैसे प्लेइंग, इनफैक्ट समबडी वाज टेलिंग मी दैट आप अगर कोई भी इंस्ट्रूमेंट प्ले करते हो ना, म्यूजिक का इंस्ट्रूमेंट, वो भी आपकी कंसंट्रेशन पावर को, लाइक फॉर इंस्टेंस माय डॉटर डज कथक, तो वो इतनी इतनी फ्रेश रहती है, इतनी स्ट्रेस फ्री रहती है। ये पूरा ना मिसकंसेप्शन है कि मैं 10 घंटे से पढ़ाई करूंगी, एक्चुअली में वो 10 घंटे पढ़ाई होती नहीं है, 1-2 घंटे पढ़ेंगे फिर हम देखेंगे अच्छा इस पे जरा मैं इसको स्क्रॉल कर लेता हूँ, उस पे चले जाता हूँ, वो करते करते टाइम कहाँ जाता है वो पता नहीं चलता। तो 10 घंटे कंटिन्यूसली हम सोचे 12 घंटे पढ़ लेंगे, वो होता नहीं है कभी भी। तो आपको जितना इसको बैलेंस करोगे, भले कोई भी स्पोर्ट बीच में ले आओ, कभी कभी खाली पार्क्स भी होते हैं, आज तो चलो इट्स लॉकडाउन कम्प्लीट कर्फ्यू है, बट अदरवाइज यू नो यू कैन टेक अ स्ट्रोल इन द पार्क, कभी कभी कोई भी नहीं होता, जस्ट टेक अ रन, यू कैन डू स्किपिंग, कुछ भी करो बीच में, बट समथिंग विच इज अवे फ्रॉम स्क्रीन्स, बिकॉज ऑलरेडी ऑनलाइन का ऑलरेडी इट्स अ डिफिकल्ट दिस थिंग, इजंट इट। तो उसको थोड़ा सा वन विल हैव टू, एंड सम थिंग्स विद द टीचर्स कैन ऑल्सो डू, मतलब जैसे क्या होता है ना कि क्लासरूम टीचिंग और ये ऑनलाइन टीचिंग बहुत डिफरेंट है। क्लासरूम में क्या होता है कि जो टीचर की अपनी एक वाइब्रेशन होती है जब वो पढ़ाती है, और बाकी सामने के बच्चों के मन भी जो हैं वो इकट्ठे एकाग्र होते हैं जो टीचर कह रही है, तो देयर इज अ कम्युनिकेशन एट द एनर्जी लेवल व्हिच इज हैपनिंग, एंड द एंटायर रूम का जो एनवायरनमेंट होता है वो उस, तो इसलिए कॉन्सेंट्रेट करना कोई मुश्किल नहीं होता, वो नेचुरली हो जाता है। अभी क्या है कि सब अपने अपने अलग अलग हैं, तो टीचर, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट फॉर द फैसिलिटेटर टू हैव अ वेरी पीसफुल माइंड एंड देन बीइंग एबल टू एक्सप्लेन, दैट इज अगेन वेरी इंपॉर्टेंट। आप लोग ऐसे भी कर सकते हो, यू कैन स्टार्ट एंड एंड योर क्लासेस विद अ मेडिटेशन, दैट इज व्हाट वी आल्सो डू एट द ब्रह्म कुमारीज, व्हेनेवर वी स्टार्ट अ टॉक एंड वी एंड अ टॉक वी डू इट विद अ 5 मिनट यू नो स्मॉल पॉज और अ साइलेंस और व्हाटएवर, तो दोस थिंग्स आल्सो यू कैन डू। कभी कभी अपनी टीचर को बोल सकते हो कि 1 मंथ में एक क्लास में पढ़ाई नहीं होगी, सिर्फ जस्ट बॉन्ड विद द टीचर्स कि क्या चल रहा है लाइफ में, सब ठीक चल रहा है, कॉन्सेंट्रेशन ठीक चल रही है, कुछ दिक्कत तो नहीं आ रही, जस्ट चैट अप। नहीं तो पहले के टाइम में क्या होता था, वी यूज्ड टू हैव अ ग्रेट रिलेशनशिप विद आवर टीचर्स, अभी क्या है कि पता ही नहीं चलता, टीचर्स भी कोशिश कर रही है, बच्चे भी कोशिश कर रहे हैं, बट वो बॉन्डिंग ही नहीं बन रही है। आई मीन दैट्स व्हाट आई हियर नाउअडेज, आई डोंट नो मतलब, बट दैट इज प्रोबेबली ट्रू। सो बोथ द पार्टीज नीड टू वर्क ऑन दैट एलिमेंट ऑल्सो, फिर क्या होगा उससे भी इंटरेस्ट डेवलप होता है। वंस यू हैव अ लाइकिंग फॉर द टीचर, यू हैव अ रिस्पेक्ट फॉर द टीचर, यू हैव द ट्रस्ट फॉर द टीचर्स, टीचर इज ऑल्सो यू नो ट्रस्टिंग द चिल्ड्रन की ये बैठे हैं, ये वीडियो ऑफ करके भाग नहीं गए हैं, टीचर इज ऑल्सो ट्रस्टिंग, तो
तो फिर क्या होगा, वो फिर बैलेंस बैठेगा. सो दीज आर कपल ऑफ थिंग्स विच आई थॉट विच यू ऑल कैन डू टू सॉर्ट ऑफ मेक दिस अ लिटल बेटर. तो बाकी आई थिंक वी कैन टेक क्वेश्चंस नाउ. Thank you so much, sister. You, I'm sure all of us are inspired and you have motivated us so much. We will surely adopt these techniques for a healthier and happier life. Ma'am, questions, we are waiting for a few more questions, then we'll have the question answer session after a few minutes, ma'am. Okay. Next, we have Shivani. Shivani Srivastava is a member of Mind Management. She has also benefited immensely from these classes and she has been gifted by God with a sweet melodious voice. Now we are going to hear the recorded version of a motivational song sung by her, especially for this event. I request the technical team to please play that for us. मत कहो खुदा से मेरी मुश्किलें बड़ी हैं, ये मत कहो खुदा से मेरी मुश्किलें बड़ी हैं, इन मुश्किलों से कह दो मेरा खुदा बड़ा है। आएंगी आंधियां तो कर उनका खैर मकदम, आएंगी आंधियां तो कर उनका खैर मकदम, तूफान से ही तो लड़ने खुदा ने तुझे गढ़ा है। ये मत कहो खुदा से मेरी मुश्किलें बड़ी है, इस मुश्किलों से कह दो मेरा खुदा बड़ा है, मेरा खुदा बड़ा है, मेरा खुदा बड़ा है। Sharja ma'am, who is the backbone and guiding light of mind management classes. Ma'am, I request you to kindly speak a few words. Respected principal ma'am, my dear colleagues, team members of Gandhi Study Circle, and my dear young friends, a very lovely good afternoon. जब हम सेशंस कराते हैं तो हम सबसे पहले पूछते हैं, इज द मॉर्निंग गुड, इज द आफ्टरनून गुड? क्यों? इतना रूटीन हो गया है, इतना टेकन फॉर ग्रांटेड हो गया है, मॉर्निंग और गुड क्या मीनिंग है भूल गए, समझ में नहीं आता। तो माइंड मैनेजमेंट की जो हम बात कर रहे हैं, हमने बचपन से सिंस चाइल्डहुड चलना सीखा, पढ़ना सीखा, लिखना सीखा, गाना सीखा, सब कुछ सीखा। क्या नहीं सीखा? व्हाट टू थिंक भी सीखा, इंफॉर्मेशन कलेक्ट करके क्या सोचना है वो भी सीखा, बट हाउ टू थिंक, सोचना कैसे है,
राइट सोचना कैसे है वो हमने नहीं सीखा। इसलिए 18 साल बाद 20 साल बाद हम सबका माइंड क्या हो गया, मैं ये वर्ड यूज करती हूँ, एक्चुअली अच्छा वर्ड नहीं है। स्कूल के सेशंस में हम जाते थे तो हम एक इमेज दिखाते थे गार्बेज की। आप सबने देखा दिल्ली में बहुत सारे प्लेसेस हैं, डंपिंग ग्राउंड्स हैं, जहाँ पे आप देख सकते हो कितना सारा गार्बेज होता है। तो हमारा मन कैसा है, व्हाट इज माय माइंड लाइक, नॉट अ गार्बेज बिन। तो जब आप ये सब कुछ देखते हो जिसका पूजा मैम बात कर रही थी, तो अपने को पहले एक थॉट देना चाहिए, माय माइंड इज नॉट अ गार्बेज बिन। क्यों? यू हैव अ चॉइस ऑफ व्हाट यू रिसीव, एंड दैट चॉइस व्हेन आई स्टार्ट एक्सरसाइजिंग देन इट स्टार्ट्स चेंजिंग माय थिंकिंग। और डेफिनेटली इसमें एक चीज है जो बहुत इंपॉर्टेंट है, हमें पावर चाहिए। तो पावर कहाँ से आएगी? पावर आएगी जब हमें टेक्निक्स यूज करने आएंगी। मैं एक और एग्जाम्पल स्टूडेंट्स के साथ यूज करती थी, मैं आप सबके साथ शेयर करूंगी। आजकल इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स आते हैं, इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स कह लो, मशीन्स कह लो, उनके साथ एक चीज आती है, उसको बोलते हैं इंस्ट्रक्शन मैनुअल। कहते हैं आपको ये मशीन ऐसे यूज करनी है, ये बटन दबाना है, ये वाला नहीं बनाना है, हर चीज की इंस्ट्रक्शंस है। और मशीन्स भी आजकल बड़ी डेलिकेट है, थोड़ा सा उल्टा बटन दबा दो मशीन लॉक हो जाती है, मशीन खराब हो जाती है, टेक्नीशियन को बुलाना पड़ता है, देखो आपने मशीन बनाई है, करेक्ट इट, रिपेयर इट, ब्रिंग इट टू फंक्शनल फॉर्म। तो इसका मतलब क्या है, एक मशीन को चलाने के लिए इंस्ट्रक्शन मैनुअल चाहिए। तो मेरे मन को चलाने के लिए क्या चाहिए? That also needs an instruction manual. वो instruction manual कहाँ से मिलेगी? यही सारी चीजें जो आपको बताई जा रही हैं, वो ही instruction manual है। इसका और detailing जो हम sessions में करते हैं, तो हम अपने mind को instruct करें क्या सोचना है, कैसे सोचना है, कितना सोचना है, तो हमारे मन के लिए भी एक instruction manual चाहिए। ठीक है, अब ये टेक्निक्स जो है इसकी इलैबोरेशन तो हम सेशंस में करते रहेंगे। आज आपको हमने थोड़ा अंडरस्टैंडिंग दी, क्योंकि मेरे को बहुत सारे लोग ऐसा बोलते हैं, मन में तो थॉट्स चलते हैं, उसका क्या करें, हम क्या कर सकते हैं, वो तो ऑटोमेटिक आते हैं। मेरे को ऐसा लोग बोलते हैं, मन में तो थॉट्स ऑटोमेटिक आते हैं, जैसे मशीन अपने आप चल रही है, जैसे मोबाइल में फोन अपने आप क्लिक हो जाता है ना, एल्डरली लोगों के साथ ऐसा होता है, जी पता चला अपने आप फोन बज गया, पता ही नहीं चला। तो लोग ऐसा बोलते हैं मन भी अपने आप ही चल रहा। तो व्हाट इज दिस मीन? सेल्फ कंट्रोल खत्म है। जैसे एक बच्चा स्टूडेंट है, वो एग्जाम के लिए नहीं पढ़ता है, तो ऑब्वियसली आपको पता है उसके साथ क्या होगा। तो फिर वो बच्चा क्या कहता है, वो बच्चा बोलता है वो चैप्टर बहुत मुश्किल था। ठीक है, फिर वो बच्चा क्या बोलता है, टीचर ने ठीक से पढ़ाया नहीं था। फिर वो बच्चा क्या बोलता है, अरे क्वेश्चन पेपर बड़ा टफ था। फिर क्या बोलेगा, अरे क्वेश्चंस आउट ऑफ कोर्स थे। और अगर कुछ नहीं बचा तो एंड में क्या बोलेगा, टीचर ने नंबर नहीं दिए। तो हमारा मेंटालिटी क्या बन गया, अगर कुछ भी खराब है तो भाई मेरा थोड़ी ना कुछ रोल है, खराब है मतलब इसलिए मैं गलत सोच रहा हूँ, दैट्स व्हाई आई एम थिंकिंग All these wrong things, क्योंकि बाहर से चीज आ रही है और मेरा सेल्फ कंट्रोल मिसिंग है। तो when I got introduced to all these things after post graduation, बहुत सक्सेसफुल करियर था, तो लोग मुझे देखते थे और बोलते थे, What are you doing here? मतलब इतने सक्सेसफुल करियर के बाद why do you need to connect yourself with a thing like this? आपको क्या जरूरत है ये सब करने की? तो ये जो वर्ल्ड है, it has turned upside down. पूरी दुनिया उल्टी हो गई है। What is the new normal in this world? इस दुनिया का नया नॉर्मल क्या है? Being abnormal. मैं आपको elaborate करती हूँ, क्योंकि मैंने ये बहुत अपने सेशंस में चीज बताई है। क्या होता है, मैंने एक स्टूडेंट को बोला, शी वाज सेइंग मैंने मूवी देखी तो मुझे रोना आ गया। तो मुझे रोना आ गया, अच्छा वेरी गुड। तो मैंने कहा रोना नहीं चाहिए। She is saying, रोना तो नॉर्मल है।
एक और स्टूडेंट थी, उसने बोला मैंने ना रात को 11 बजे सोना शुरू कर दिया, तो उसकी फ्रेंड्स ने उसका मजाक उड़ाना शुरू करा। तो यहाँ पे जो चीज नॉर्मल है वो चीज एबनॉर्मल है, और जो चीज एबनॉर्मल है वो चीज नॉर्मल है। तो इसलिए आई हैव टू अंडरस्टैंड मुझे क्या करना। तो जब हम इस चीज से कनेक्ट हुए, हमें जब अवेयरनेस आई, तो मुझे नहीं पता था उस पॉइंट पे ऐसी भी कोई पावर होती है जिससे गुस्सा शांत होता है, ऐसी भी कोई पावर होती है जिससे डिस्ट्रैक्टेड माइंड सेटल होता है। बट हिज टच वॉज मैजिकल, उसके टच से कोई भी चेंज हो सकता है, ट्रांसफॉर्म हो सकता है और उसकी लाइफ वंडरफुल बन सकती है। तो आप में से अगर कोई भी ऐसा सोचता है कि मैं ये नहीं कर सकता, तो हमारे पास प्रूफ है, इस एक साल में स्टूडेंट्स ने इसका बेनिफिट उठाया है, हमारे पास ऐसे स्टूडेंट्स हैं। तो मैं क्या कहूंगी, साइंस किस चीज पे काम करती है, इन्वेंशंस। और इन्वेंशंस कब हमारे पास आती हैं, ट्राइड टेस्टेड एंड सर्टिफाइड, अदरवाइज दे डोंट कम टू अस। तो ये भी जो हमारे पास फॉर्मूलाज हैं टू मैनेज द माइंड, टू काम द माइंड, टू मेक द माइंड पॉजिटिव, दे आर ट्राइड टेस्टेड एंड सर्टिफाइड। तो पहली चीज क्या है जो मुझे समझ लेनी चाहिए, आई डू हैव कंट्रोल, आई कैन मैनेज माई माइंड। क्या बोलते हैं, माई माइंड, मेरा मन। तो मेरा मन है कोई और मैनेज करेगा, आपका मोबाइल है कोई और मैनेज करेगा। तो इस चीज को हमें समझना है। तो ये जो फॉर्मूलाज हमें सिखाए जाते हैं, वी हैव पावर, आई एम नॉट द विक्टिम, आई एम द मास्टर, ये मुझे सेल्फ कंट्रोल लाता है। और इसमें हम और एडिशंस करते हैं तो वो और हमारे अंदर चीजें लाता है। तो आपके क्वेश्चंस डेफिनेटली लिए जाएंगे। एक चीज जो हम आप सबको बताना चाहते हैं, मन को कंट्रोल कर सकते हैं, मैनेज कर सकते हैं, टेक्निक चाहिए। आप सब ने कोविड वैक्सीन लगवाई होगी या लगवाने वाले होंगे, आपको पता है रिस्ट्रिक्शंस होती हैं, इंस्ट्रक्शंस होती हैं, दवाई के लिए भी इंस्ट्रक्शंस होती हैं, तो मन के लिए भी इंस्ट्रक्शंस होती हैं। तो इसलिए मैं यही बोलूंगी, आई वेलकम यू ऑल टू दिस ब्यूटिफुल वर्ल्ड, टू दिस ब्यूटिफुल वर्ल्ड वेयर यू कैन रिलैक्स, वेयर यू कैन स्माइल, वेयर यू कैन एंजॉय। ओके, एबनॉर्मल का मतलब मैं ये बोल रही हूँ, गुस्सा करना नॉर्मल है, डिस्टर्ब होना नॉर्मल है, अपसेट होना नॉर्मल है, रोना नॉर्मल है, रात को जल्दी सोना नॉर्मल है, एबनॉर्मल है, रात को लेट तक जागना नॉर्मल है। आज किसी को बोलो कैसे हो, तो हम बोलते हैं बहुत अच्छे हैं, ठीक है। अगर हमने किसी को ये बोल दिया हम बहुत अच्छे हैं, अगर आपने किसी को मैसेज लिख दिया वंडरफुल, माइंड ब्लोइंग, फैबुलस, उसको लगेगा इसको कुछ हो गया, ही इज नॉट नॉर्मल, शी इज नॉट नॉर्मल। और नॉर्मल कंडीशन क्या है, व्हेन आई कॉल समवन, पता है बहुत प्रॉब्लम है, पता है मैं बहुत अपसेट हुआ, आई एम जस्ट कंप्लेनिंग एंड क्रेबिंग, कहेंगे अभी ठीक है, अभी ठीक है। तो सारी डेफिनेशंस अपसाइड डाउन हो गई हैं, नॉर्मल इज एबनॉर्मल एंड एबनॉर्मल इज नॉर्मल। तो अब हमें नहीं पता वेयर डू वी स्टैंड, तो मैं कहूंगी आई वेलकम यू टू दिस वर्ल्ड ऑफ एबनॉर्मलिटी। एबनॉर्मल होना अच्छा है इस दुनिया में, क्योंकि आप पॉजिटिव रह सकते हो, स्टेबल रह सकते हो, पावरफुल रह सकते हो, चार्ज रह सकते हो, और थ्रू यू लॉट मेनी पीपल विल गेट लॉट मेनी थिंग्स। सो माय बेस्ट विशेस एंड लव। तो बस थोड़ा सा प्रोग्राम और है, देन योर क्वेश्चंस विल बी टेकन अप बाय पूजा मैम। थैंक्स फॉर ज्वाइनिंग, थैंक्स फॉर योर वैल्यूएबल टाइम, एंड होप वी मीट सून एंड कीप मीटिंग थ्रू आउट दिस न्यू ईयर। माय गुड विशेस। Thank you so much for your inspiring words, ma'am. The initiative of conducting mind management classes for students was taken by Dr. Shivana Ma'am, the pioneer and mastermind of this series. It is due to her tireless effort and continuous support
We have been able to conduct these sessions smoothly without any break. So last but not the least, I would like to call upon Dr. Shavana ma'am, teacher coordinator, mind management classes, to speak a few words. Thank you, Shani. I'm not that worthy of the words you have spoken for me. We started these classes in 2020 when the pandemic was in full swing and people had already started losing their lives. And the life had become virtual for everyone. Har kaam computer par ho raha tha. Sirf classes ka hi nahi, office goers bhi computer pe. To ghar mein baithe baithe na ek duniya virtual world ban jata hai. Ek to aas paas itna zyada hum log dusron ka jo jeevan hai wo ja raha tha. People were losing their life, log bimar pad rahe the. Ek to uska bahut asar mind par pad raha tha, bahut negativity lekar aa. Aur dusra ye ki uske upar se hum ghar mein baith gaye aur hamari jo duniya hai वो एकदम रेस्ट्रिक्ट हो गई घर में. एक तरीके से चक्का जाम हो गया, जीवन का चक्का जाम हो गया और घर बैठे बैठे और नेगेटिविटी हम लोग लेते हैं. जैसे अभी पूजा बहन, सिस्टर पूजा और शैलजा मैम ने काफी बता दिया, मैं ज्यादा इलेबोरेट नहीं करूंगी. लेकिन घर बैठे बैठे जब हम काफी टाइम हमें काम कुछ और करना होता है लेकिन हम कुछ और ही कर देते हैं, हम वर्चुअल वर्ल्ड में ही अपनी जिंदगी समझते हैं. हम व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर और ये सब चीजों को देख देख के पूरे दिन बहुत मजा आता है. कुछ एक अलग तरीके का माइंड जो है वो एनग्रॉस हो जाता है उसके अंदर और वो और नेगेटिविटी देता है. काम भी नहीं हो पाते पूरे, फिजिकल एक्सरसाइज वैसे ही नहीं हो रही. तो शैलजा मैम के पास भी और मेरे पास भी बहुत सारे स्टूडेंट्स के कॉल्स आए और स्टूडेंट्स उस टाइम बहुत डिसअपॉइंट हो रहे थे. पेंडेमिक कभी किसी ने देखा नहीं, हम में से किसी ने भी नहीं देखा. तो बहुत डिसअपॉइंटमेंट, डिस्पेयर और अनरेस्ट सब में हो रहा था. डिससेटिस्फैक्शन, दुख, पेन, ये सब ही था आसपास. तो शैलजा मैम और मैंने मिलकर बात की, हमने सोचा कि क्यों ना इतने नेगेटिविटी में कुछ पॉजिटिव शुरू किया जाए, लेट अस सी ये कहां जाता है. तो बेसिकली माइंड मैनेजमेंट सेशंस, दे आर कमिंग आउट ऑफ अ नीड, द डायर नीड ऑफ स्प्रेडिंग पॉजिटिविटी अराउंड एंड मेकिंग एवरीवन अवेयर अबाउट देमसेल्व्स, देयर इनर सेल्व. क्योंकि हम बाहर से जो भी नेगेटिविटी आ रही थी वो बाहर से आ रही थी और वो उसका जो असर है वो हमारे अंतर मन पर पड़ रहा था. अपने मन को कैसे ठीक करें, क्योंकि मैं भी कई साल से शैलजा मैम की गाइडेंस में जो है मेडिटेशन करती हूँ. ऑल्दो आई एम नॉट दैट रेगुलर, शैलजा मैम इज एन एक्सपर्ट. वो 20 ईयर्स हो गए वो रोज रेगुलरली मेडिटेशन करती हैं, 4 बजे का सेशन करती हैं और करवाती भी हैं. शी इज अ ट्रेनर. तो मैम भी थी और हम लोग भी थे और बात हो रही थी. देन वी टॉक टू संजीव सर, वी वांट टू स्टार्ट दिस इनिशिएटिव. ही थैंक्स टू हिम, ही वेरी रेडिली सेड ही वाज आल्सो अंडरस्टैंडिंग द नीड ऑफ इट. सो ही आल्सो सेड ओके गो अहेड. देन वी स्टार्टेड विद सम स्टूडेंट्स एंड देन दी स्टूडेंट्स, एटलीस्ट देयर इज अ ग्रुप ऑफ 10 स्टूडेंट्स, 15 स्टूडेंट्स, 15 टू 20 स्टूडेंट्स हु आर देयर विद अस सिंस दोस 2 ईयर्स. I mean, it is 2022, but the same set of students are there with us and they have been so well trained that they themselves can give lectures on that. It has changed their lives. Main sirf student ke bare mein nahi kahungi, apne bare mein batana chahungi that even I was going through a lot of tumultuous situation in my life. Mere jeevan ki journey bhi ekdam uthal puthal ho gayi pandemic mein, kyunki bahut sare gharon mein iska asar pada, mere personal loss bhi hua hai. लेकिन मैं संभल पाई तो सिर्फ ये माइंड मैनेजमेंट क्लासेस की वजह से और मैम की गाइडेंस की वजह से. इट इज रियली डिफिकल्ट, ये टाइम बहुत डिफिकल्ट है. हमारे किसी फ्रेंड के घर से भी कोई बुरी खबर आती है तो हमें बहुत दुख होता है और उसका असर हमारे दिमाग पर पड़ता है. हमारे घर में ही कुछ घट रहा है या हमारे ऊपर ही कुछ घट रहा है तो उसका असर कैसा हमारे दिमाग पर पड़ता है. तो वहां से निकलने के लिए, उभरने के लिए मुझे खुद इतना हेल्प मिला, मैं मैजिकल कहूंगी. माइंड मैनेजमेंट क्लासेस आर मैजिकल, कि जो आपका जो सोचने का नजरिया है वो बदल देते हैं और आपको बहुत करेजियस, ब्रेव और बहुत शक्तिशाली बना देते हैं. दे रियली मेक वन पर्सन हु इज टेकिंग द ट्रेनिंग वेरी पावरफुल, इतना पावरफुल दैट दे कैन डू एनीथिंग एंड एवरीथिंग इन दिस वर्ल्ड एंड दे आर बेटर इक्विप्ड टू अंडरस्टैंड द वेगरीज एंड द प्रॉब्लम्स इन लाइफ. And they have more solution. They become more solution oriented. जीवन जो है ना बहुत सुखमय हो जाता है, मैं ये कहूँगी. Mind management
क्लासेस और मेडिटेशन करने के बाद जीवन बहुत ही खुशहाल हो जाता है, ये कहूंगी। इसलिए क्योंकि वो खुशी हम अंदर से महसूस कर रहे हैं, वी आर फीलिंग हैप्पी फ्रॉम इनसाइड। हम बाहर कहीं डिपेंड नहीं है, वी आर वेरी इंडिपेंडेंट। जैसा हमें नेचर ने या अगर आप गॉड में बिलीव करते हैं उन्होंने बनाया, हम वैसे हो जाते हैं। ये मेडिटेशन करके हम लोगों में अपनी अंदर की ताकत आ जाती है, तो जब अंदर की ताकत आ गई तो हम दुनिया में कुछ भी कर सकते हैं, हम बेटर इक्विप्ड हैं एंड वी बिकम मच मैच्योर देन अदर्स, सो मच सो दैट वी कैन इवन सॉर्ट आउट द प्रॉब्लम्स ऑफ आर एल्डर्स। घर में जो पेरेंट्स है ना, उनके प्रॉब्लम भी आप सॉर्ट आउट करने लग जाते हो और आसपास के समाज की भी प्रॉब्लम सॉर्ट आउट करने लग जाते हो, और इसी तरीके से हो सकता है देश और दुनिया के भी प्रॉब्लम सॉर्ट आउट आप कर लो। सो दैट इज व्हाट दैट काइंड ऑफ मैजिकल चेंज इज ब्रॉट अबाउट बाय दीज क्लासेस। सब स्टूडेंट्स ने और मैंने खुद भी एक जर्नी की है। मैं दोबारा आई एम रियली ग्रेटफुल एंड थैंकफुल टू शैलजा मैम। सिस्टर पूजा से अभी कुछ एक साल पहले ही मेरा कनेक्शन हुआ है एंड आई हैव अटेंडेड हर क्लासेस ऑल्सो। यू वोंट बिलीव, शी सो एक्सपीरियंस्ड। मतलब आई थिंक शैलजा मैम एंड दे ऑल्सो डू मेडिटेशन अलॉन्ग विद ईच अदर, बट सिस्टर पूजा के भी जो क्लासेस होते हैं वो भी वंडरफुल होते हैं और हम उन्हें बीच बीच में बुलाते हैं एंड शी इज ऑल्सो बिजी इन टेकिंग हर क्लासेस। उन्होंने अपने जीवन में भी बदलाव लाए और मैं बहुत थैंकफुल हूँ कि जब भी हम मैम को इनवाइट करते हैं वो आ जाती हैं। शी इज वेरी बिजी, पर वो अपने बिजी शेड्यूल में से टाइम निकाल के आती हैं और वो भी कई बार आपसे रूबरू होती हैं। तो थैंक यू सिस्टर पूजा, और संजीव सर हमेशा साथ में रहते हैं, उनको भी मैं थैंक्स कहती हूँ। संगीता मैम को मैं थैंक्स करती हूँ कि मैम आज आई हमारे प्रोग्राम में, बहुत अच्छा लगा मैम, और शी इज हरसेल्फ सो मच पीसफुल एंड काम एंड कंपोज्ड। आपका ऑरा जो है वही हमें बहुत एंथुजियाज्म देता है। तो मैं यही कहूंगी कि ये सब जो पर्सनालिटीज हैं इनके साथ अपने आप जुड़ना, जितने लोगों के मैंने नाम लिए हैं, वो अपने आप में बहुत अच्छा रहता है और हमारी लाइफ में बहुत पॉजिटिविटी देता है। सामने कोई पर्सन पॉजिटिव है और वो आपसे चार लाइन में भी बात कर ले, आप बहुत परेशान हो, आप सिर्फ उसे देखकर काम डाउन हो जाते हो, तो ये जब बात करती हैं सिस्टर पूजा, शैलजा बहन, इनको देख के इतना कामनेस आ जाता है ना कि जो प्रॉब्लम भी होती है ना वो दो मिनट में खत्म हो जाती है। हम सॉल्यूशन ओरिएंटेड बन जाते हैं और बहुत अच्छा लगता है। ये क्लासेस आगे तक चलेंगी। इस बार एक नया इनिशिएटिव हमने और लिया है दैट वी वांट स्टूडेंट्स फ्रॉम अदर कॉलेजेस एंड यूनिवर्सिटी टू कनेक्ट विद अस। हमने इसमें कोई फाउंडेशन नहीं रखा दैट ओनली जाकिर हुसैन कॉलेज स्टूडेंट्स शुड बी देयर इन द माइंड मैनेजमेंट क्लासेस। बाकी सारे यूनिवर्सिटीज कॉलेजेस के भी स्टूडेंट्स इसमें हो ताकि ये पॉजिटिव कनेक्शन हर जगह फैले और दुनिया में जितनी नेगेटिविटी हो हम ही खत्म कर दें मिलकर। बस इतना ही कहूंगी। बाकी स्टूडेंट के कुछ क्वेश्चंस हैं, इन क्वेश्चंस का जवाब ज्यादातर आपको माइंड मैनेजमेंट क्लासेस में मिलेगा, बट फिर भी कुछ क्वेश्चंस ईशानी आप सिस्टर पूजा से एक बार पूछ लीजिए। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू सो मच फॉर योर मोटिवेटिंग वर्ड्स मैम। Now we will start with the question answer session. Shivani will be moderating the question answer session. I request everyone to kindly be with us. We have a few clarifications to make at the end. We will be sending you the joining link for the classes which we conduct every week. So please stay joined with us for some more time. Thank you. Shivani, over to you. Good morning, everyone. Now we have questions from our audience, which I would like to put it in front of our guest. Ma'am, first question is, if all the unfortunate events happening in our lives since the past 2-3 years, which has influenced our personality in a very adverse way, so how can we change ourselves in such situation? Negative situations, actually, situation to situation hoti hai. बाकी ये है कि डिपेंड्स, आई मीन इट कैन बी द ग्रेविटी कैन बी ऑफ द सिचुएशन, कुड बी कुछ होते हैं जो इररिपेरेबल लॉसेस होते हैं, जैसे किसी का फैमिली मेंबर ही अगर चला गया, दैट्स अ वेरी लार्ज लॉस। और कभी कभी क्या होता है, एक सिचुएशन होती है, इट इज़ ओनली अ सिचुएशन, लेकिन हम उसको नेगेटिव ब्रांड करके, उसको नेगेटिव, जस्ट लाइक आई सेड, उसको आप एक बहुत बड़ा चैलेंज, बहुत बड़ा हैवॉक बोल के उसको डिफिकल्ट कर देते हो, जबकि वो प्रॉब्लम का साइज इतना बड़ा होता नहीं है। So if the problem is the bigger one, I mean, if it is the, जैसे किसी ने शरीर छोड़ा है किसी का अपनी फैमिली में,
देन यू नो योर थॉट प्रोसेस विल हैव टू बी कि वो सोल जो चली गई उसको वो सोल कहीं ना कहीं हमारी एनर्जीज अभी भी अब्सॉर्ब करती है, तो उसको क्या एनर्जी मुझे रेडिएट करनी चाहिए. आई थिंक दिस वाज आल्सो अ क्वेश्चन इन द चैट बॉक्स. तो उसको हमें क्या एनर्जी हमको रेडिएट करनी चाहिए. अगर हम हर्ट, आप क्यों चले गए, ऐसा वैसा, ओल्ड थॉट्स एंड आई एम क्राइंग एंड आई एम एमिटिंग पेन, देन व्हाट इज हैपनिंग इज वो सोल ऑलरेडी इतना कुछ छोड़कर गई है, वो ऑलरेडी पेन में है, क्योंकि वो सब कुछ हम तो फिर भी एक साथ हैं, वो सोल अकेले छोड़ कर गई है, राइट. तो हम यहाँ से जो पेन क्रिएट करते हैं उसको पहुंचती है, तो वी आर एडिंग पेन टू पेन. तो नाउ वी नीड टू थिंक कि मुझे क्या करना है, वॉट इज राइट, राइट. तो आई विल हैव टू टेल माई माइंड दैट हर सोल एक एक शरीर के बाद दूसरा लेती है, हर किसी का एक टाइम डेस्टिंड होता है, एंड द सोल हैज टू मूव ऑन. नाउ इन द करंट सिचुएशन द सोल कैन नॉट कम बैक. ऑल आई कैन रेडिएट इज पीस एंड लव कि वो आगे वाली जो उसकी जर्नी है वो उसमें बहुत स्मूथली ट्रांजिशन कर ले, राइट. और अगर लाइफ में सिचुएशन इतनी बड़ी वाली नहीं है, छोटी है, तो मुझे उसको और छोटा बना देना है, और छोटा बना देना है, खुद स्थिति में बड़े हो जाना है. वो कैसे होगा, लाइक शैलजा दीदी वो से दैट यू हैव टू लर्न द टेक्निक. वो एक दिन में नहीं होने वाला है कि सिचुएशन आई और हमने बहुत अच्छे से एकदम छक्का मार दिया, इट इज नॉट गोइंग टू हैपन. अपने माइंड को ट्रेन करना पड़ेगा ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम, एंड द टेक्निक हैज टू बी लर्नड. Ma'am, another question is, this question is from our student. So she's saying that until I'm engrossed in some work, I'm focused. But if the work I'm doing is not of my liking, but still I have to do that work. And at the same time, if my mind goes towards the sound or if a thought comes that is so irritating, then I'm not able to focus on my work and I get annoyed. So how to control that emotion? देखो, ये एक चीज तो बहुत स्वाभाविक है कि जिस चीज में हमारा इंटरेस्ट होगा उसमें हमारा कंसंट्रेशन भी होगा, ठीक है ना. जो भी चीज मुझे बहुत इंटरेस्टिंग लगती है, किसी प्लेयर को अगर कोई स्पोर्ट पसंद है तो उसको बहुत पैशनेटली करेगा. अगर मुझे सब्जेक्ट्स में सपोज बायोलॉजी बहुत पसंद है तो मैं उसको बहुत पैशनेटली, मुझे पता ही नहीं चलेगा कब 2-3 घंटे खत्म हो गए. और कुछ चीजें हैं जो हमारा, जो भी अभी हमारा एजुकेशन सिस्टम है उसके हिसाब से, इवन इफ सम सब्जेक्ट्स आर नॉट टू माई लाइकिंग बट आई हैव टू pass in those, I have to get good marks in those. तो उसमें फिर you have to maintain a discipline कि boss, okay, fine, this is a subject which I don't really like, but I am going to, I have to spend this much time on it. मैं इतना time लगाऊंगी but अच्छे से focus होके लगाऊंगी. After that, I am going to do whatever else I like. I will give less time to it because it is not to my liking. और जितना time उसको actually required है आपको basically अच्छा score करने के लिए, so you will not. But some things you have to live with, isn't it? आपको कुछ subjects pass करने हैं तो करने ही हैं. But आप irritate ना हो, क्योंकि कुछ भी करो आप, चाहे कम पढ़ो चाहे ज़्यादा करो, most important thing is कि मेरा ये इधर stable होना चाहिए. वो तब होगा जब ये acceptance होगी. अभी क्या हम इसको reject करें, ये subject अच्छा नहीं है, ये ऐसा है, मुझे करना पड़ रहा है. तो once you accept it, और वो acceptance कैसे आती है, जितना like I said, जितना meditate करते हो, पावर टू एक्सेप्ट पीपल, सिचुएशंस, थिंग्स यू डोंट लाइक, वो बहुत नेचुरली आ जाता है. सो यू विल हैव टू स्पेंड टाइम टॉकिंग टू योर माइंड, लर्निंग द मेडिटेशन टेक्निक्स एंड बेसिकली देयर. मैम, अनदर क्वेश्चन इज आल्सो फ्रॉम आवर स्टूडेंट. शी इज सेइंग दैट अक्युमुलेशन ऑफ द वर्क्स एंड द प्रोजेक्ट्स मेक्स मी सो प्रेशराइज्ड. When I converse with my friends about the situation, they are also facing the same problems. I am pending from the day first. How should I get out of this situation? My peers are facing the same issue. Because of this situation, I am feeling so sad and exhausted. How could I manage this, ma'am? देखो, ये अपने habit patterns का, this is actually everybody will not face the same situation. कोई बच्चा होगा जो ऑलरेडी उसको जो आ रहा है वर्क वो रेगुलरली कर रहा है, तो वो कभी उसको एक्यूमुलेट नहीं करेगा, तो उसको ये प्रॉब्लम आएगी नहीं. क्या होता है, समटाइम्स आई सी माय सन आल्सो, फर्स्ट यू नो ही विल से आराम से हो जाएगा, देन वी एक्यूमुलेट एवरीथिंग, धीरे धीरे पता ही नहीं चलता कि इतना सारा एक साथ एक्यूमुलेट हो गया. और फिर सबकी सबमिशन डेट परसों है, तो अब तो हम पूरी रात जगेंगे, 12 बजे तक सबमिशन टाइम है या सुबह मॉर्निंग तक सबमिशन टाइम है, तो पूरी रात जग के हम कर रहे हैं. एंड फिर नेक्स्ट मॉर्निंग में ना क्लासेस अटेंड हो रही है ना, सो यू हैव टू मैनेज योर टाइम प्रॉपरली, उसके बिना नहीं होने वाला है.
और जो डिसिप्लिन भी हम लाते हैं ना, जो हम मेडिटेशन करते हैं उससे भी हम डिसिप्लिन ला पाते हैं. लाइक फॉर इंस्टेंस, हम सबको पता है ये बात, ये कोई नई बात नहीं है, वी ऑल नो कि हमको स्टैगर्ड करके टाइम से खत्म करना है, दैट इज ईजीएस्ट, उसको पाइल अप नहीं करना, वी ऑल नो दिस. पर कभी कभी उस पर चलने की शक्ति नहीं होती हमारे पास, उस डिसिप्लिन को अपने जीवन में लाने की शक्ति नहीं होती हमारे पास. तो जितना हम मेडिटेट करते हैं उसमें भी हम स्पेसिफिक अफर्मेशंस लें, दैट आई एम अ वेरी पावरफुल सोल, आई एम अ डिसिप्लिन सोल, आई फिनिश ऑल माई वर्क एक्यूरेटली इन टाइम, एंड विजुअलाइज योर सेल्फ डूइंग दैट. एक है वो संकल्प क्रिएट करो, एंड साथ साथ में उस संकल्प को विजुअलाइज करो, दैट आई एम कम्प्लीटिंग ऑल द वर्क इन टाइम. उसको विजुअलाइज करो, टाइम से मैं उसको सबमिट कर रही हूँ, कुछ पाइल अप हो ही नहीं रहा. व्हेन आई एम डूइंग माय वर्क आई एम एब्सोल्युटली पीसफुल एंड काम. उसको विजुअलाइज करो और फिर उसको मॉर्निंग में करो, उसको नाइट को करो, और फिर धीरे धीरे यू विल कम इनटू दैट ग्रूव, और फिर वो आप कर लोगे. एक बार के लिए अभी जो कम्युलेट किया हुआ है वो तो करना ही पड़ेगा आपको, एक बारी के लिए खत्म जिस भी तरीके से, बट आफ्टर दैट यू विल हैव टू मेक दैट हैबिट ऑफ यू नो डूइंग द अफर्मेशंस, विजुअलाइजिंग इट, एंड देन एक्चुअली ब्रिंगिंग दैट इनटू रियलिटी. मैम, हमारे पास एक सवाल है जिसमें ये पूछ रहे हैं कि आजकल जो लोग हैं वो छोटी छोटी बातों पर बहुत ही परेशान, बहुत ही इरिटेट हो जाते हैं, या बहुत ज्यादा सीरियस हो जाते हैं कि अब क्या होगा, या इरिटेट ऐसी बातों पे होते हैं जिसपे इरिटेट होने का कोई मतलब नहीं बनता है रियलिटी में देखा जाए. जैसे मान लीजिए कि कोई अगर सो रहा है तो अगर हल्का सा भी खटपट हुआ तो उसके बाद जो एक अंदर से एंगर होता है वो अलग लेवल का होता है, जो कि गुस्सा करने की तो कोई बात है ही नहीं. तो इस सिचुएशन, ये सिचुएशन क्यों होती है और इस सिचुएशन से हम कैसे डील करें? ओके, जैसे एक फोन होता है ना, जब वो 10% बैटरी पे होता है या 5% पे होता है तो हम कुछ एप्स खोलते हैं, वो खुलती नहीं है, फिर हम इरिटेट होते रहते हैं, खुल क्यों नहीं रही, खुल क्यों नहीं रही, खुल क्यों नहीं रही, खुल क्यों नहीं रही, इजंट इट? ऐसे क्या होता है, जब ये जो मेरी बैटरी है इधर, माई एनर्जी, हम इसको बहुत टाइम से यूज करते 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 जब हमारी बैटरी बहुत यहाँ पर कम हो जाती है ना, तो फिर हम बहुत छोटी छोटी बातों पर इरिटेट होना शुरू हो जाते हैं, क्योंकि हमें लगता है मैं इसको भी कंट्रोल कर लूँ, इस चीज़ को भी कंट्रोल कर लूँ, इस आवाज़ को कंट्रोल कर लूँ, इनका बिहेवियर कंट्रोल कर दूँ, इनका खाने का तरीका कंट्रोल कर दूँ, इनका सोने का कंट्रोल कर दूँ, ताकि मेरा मन ईज भी हो जाए. बिकॉज मुझे लगा मेरा मन तो मेरे कंट्रोल में है नहीं, ये लोग अगर ऐसी चीज़ें करना शुरू कर देंगे, मेरी बात कहना मान के कर लेंगे, तो फिर मेरा मन बहुत ईज भी हो जाएगा. So I was trying to control everything outside, but I was not even aware कि यहाँ पे एक मेरा मन है, जो मेरा है ना, तो वो मेरी instructions सुनेगा और वो irritate नहीं होगा. और एक तरीका है जिसको मैं जैसे ही powerful बनाऊंगी, इस battery को मैं 10 से 50, 60, 70 लेके आऊंगी, तो सारी आप खुलेंगी, irritation नहीं होगी. Possible ही नहीं irritation होना जब यहाँ soul की power बढ़ी हुई है. आप खुद अपने आप देखो, कभी कभी आपका mood बहुत अच्छा है, बहुत अच्छे मूड में हो आप, एकदम पीसफुल एंड हैप्पी, और आसपास सब सेम वही चीजें कुछ कुछ कर रहे हैं, आप नहीं परेशान होंगे तब, इरिटेट हो रहे. लेकिन जब आप पहले से ही थोड़े से ऐसे हैं, वर्क प्रेशर है, ये है वो है, और तब किसी ने थोड़ा सा कुछ किया, धंग जोर से बचेगा फिर, इजंट इट? तो बेसिकली आई नीड टू ब्रिंग माय माइंड टू पीस एंड हैप्पी, वो लेके आना पड़ेगा कंसिस्टेंटली. उसके लिए जो हम आत्मा की बैटरी जो है वो बढ़ानी पड़ेगी. For that, again, we come back to meditation and mind management classes. जैसे शिवाना मैम ने पहले ही कह दिया था, आपको ज्यादातर answers उन classes में मिलने वाले हैं. और hand holding सबसे ज्यादा important है. Solution तो आपको अभी भी मिल जाएगा शायद, but hand holding, उसको करना कैसे consistently, वो आपको वहां मिलेगा. मैम, another question is how to establish right thought in our mind. What is the method? And what should be that right thought? How to create a right thought? अब right thought तो ये है कि first of all we need to be aware कि मेरे मन में क्या क्या thoughts चल रहे हैं. एक बार हम एक मिनट के लिए कभी observe, it's a very good game actually. खाली बैठे हो ना, कभी कभी कुछ नहीं होता करने के लिए दो classes के बीच में. Just sit down and observe what all your mind is thinking. Just be a silent spectator and watch your thoughts. तुमको पता चलेगा वो कितना भागता है इधर उधर. जैसे मैम कह रही थी, संजीव जी भी शायद कह रहे थे, वो घोड़ा है जो भागता जाता है. राइट, सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी लेट अस बी अवेयर. जब हम उसका एनालिसिस करेंगे
तो हमको दिखेगा ओके इतने सारे थॉट्स थे, सपोज मैं 40-50 भी कैप्चर कर पाए, वैसे तो इट्स मोर देन 40,000 थॉट्स अ मिनट, लेकिन अगर मैं ब्रॉडली भी देख पाऊँ तो मुझे रियलाइज होगा कि बल्क ऑफ इट, लार्ज मेजोरिटी ऑफ इट इज गोइंग टू बी वेस्ट थॉट्स, जिसकी कोई जरूरत ही नहीं थी सोचने की, वो थॉट्स नीडेड ही नहीं थे, और वो एक ओपन टैप था जो पूरा का पूरा बह गया, इतना सारा एनर्जी है ना जिसको हमें एफिशिएंटली यूज करना है, तो वो बह गया। कुछ होती है नेगेटिव वाली जो हमको बहुत क्लियरली दिखेंगी, नेगेटिव होती है ना तो हमको एकदम से अंदर से वो अनकंफर्टेबल फीलिंग आएगी, चाहे वो जेलसी की हो, एंगर की हो, हेट्रिड की हो, वो तो हमको बहुत स्पष्टता से दिखेंगी, और फिर हम रियलाइज करेंगे कि इसमें से जो एक्चुअली रिक्वायर्ड पॉजिटिव थॉट थी वो हार्डली ही कुछ है। तो जो पॉजिटिव थॉट्स हैं आई थिंक वो आपके माइंड मैनेजमेंट क्लासेस में बहुत अच्छे से डीपली एक्सप्लेन करेंगे, बट एक्चुअली टू बी इन योर ओरिजिनल प्योरेस्ट सेल्फ, दैट आई एम अ प्योर सोल, आई एम अ पावरफुल बींग, आई एम अ पीसफुल बींग, सक्सेस इज डेस्टिंड फॉर मी, देर इज नो अदर वे, सक्सेस इज डेस्टिंड फॉर मी, मेरा हर सोच, हर बोल, हर कर्म एक्यूरेट है, सही है, शुद्ध है, शुभ भावना है, शुभ कामना है, जिसे मैम ने बोला ना वो वर्ड करुणा, आपके प्रिंसिपल मैम ने बोला करुणा हैज बिकम अ रेरिटी, अब ये शब्द और इसकी फीलिंग में जब हम जाएंगे तो दिस इज अ प्योर थॉट, इतनी प्योर थॉट है ये, दिस इज एन एलिवेटेड थॉट। तो ऐसी वाली थॉट्स जब हम क्रिएट करेंगे तो मुझे यहाँ पे डिफरेंस पता चलेगा, I will come into that very, very nice experience, comfortable experience. तो वो है positive thoughts, and those are the ones that I have to create. उसका मुझे quantum धीरे-धीरे बढ़ाना है। वो धीरे-धीरे quantum कैसे बढ़ेगा? आपको शुरू-शुरू में hand holding चाहिए होगी थोड़ी सी, how to do that with these classes that they are doing, and then it will become a way of life. Ma'am, another question is how can we stay calm in all the stressful situations? And how do we inculcate this in our personality and let it come naturally to us? Okay, like I said, I think when I was talking, mostly iska answer mila. Like for instance, jo bhi aake said, jo bhi cheez hai, wo bahar ek sirf ek situation hai, ek paristhiti hai. Aur jitna maine apne mind ko ye aadat dali hogi to see it from a distance. Okay, ye situation hai. इसमें अगर मैं इस सिचुएशन की एनर्जी में अगर मैं फंस गई, सपोज वो एक नेगेटिव सिचुएशन, एक डिफिकल्ट सिचुएशन है, और अगर मैं उसकी एनर्जी में फंस गई तो फिर मैं उसका सोल्यूशन नहीं ढूंढ पाऊंगी। तो फर्स्ट आई विल हैव टू डिटैच माई सेल्फ फ्रॉम दैट सीन ऑफ नेगेटिविटी एंड सी इट एज अ डिटैच स्पेक्टेटर एंड से अच्छा अब शांत मन से सोचो कि मुझे क्या करना चाहिए सिचुएशन में। जब तक उस एनर्जी का प्रभाव है राइट थिंकिंग नहीं आएगी, जैसे उससे हम डिटैच होंगे तो हमारा राइट हमारा रिएक्शन आएगा, यू नो द रिस्पॉन्स इज गोइंग टू बी करेक्ट, बट दैट विल हैपन विद प्रैक्टिस। एक बार ही मैं लाइक ऐसे छक्का नहीं लगेगा इसमें, यू हैव टू डू इट ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम। यस मैम। मैम अनदर क्वेश्चन इज हाउ टू गेट रिड ऑफ एडिक्शन ऑफ फोन, बिकॉज मोस्ट ऑफ द पीपल इन नाउडेज आर लोनली इन देयर लाइफ्स, so they try to escape the feeling of void by engaging themselves in phone, OTT platforms, social media sites. So how can we refrain ourselves from using these things? Right. So first thing is good that we realize that it is an addiction, and we realize that it is making us lonely, and it is not really something which is increasing the power of either being. Right? So one is that realization itself is going to help you get rid of this addiction. First thing, it's a realization. Kyunki jab tak realization is the first largest step for a change. Theek hai na? To ek to sabse important hai ye realization. Aadhe se zyada log ye realize hi nahi karte, by the way. Theek hai na? To ye realization is very important. Second thing is, jitna hum meditate karte hain, to hum kya hota hai usse hum apni indriyon par, apne senses par कंट्रोल कर पाते हैं। अभी क्या है कि अभी हम उस अनटेम्ड हॉर्स की तरह ना, जैसे कह रहे हैं मन घोड़ा भागता रहता है, तो वी आर लाइक दैट अनटेम्ड हॉर्स, सामने कुछ भी आया खा लिया, कुछ भी मन किया कर लिया, ये सीरीज ऑन की तो पता ही नहीं चला, चार एपिसोड हो गए हमें तो पता ही नहीं चला, तो दिस इज दैट कम्प्लीटली अनटेम्ड माइंड। तो जब हम मेडिटेशन करते हैं वी लर्न ग्रेजुअली टू टेम आवर माइंड, कि उसको कट ऑफ कैसे करना है,
उसको स्टॉप कैसे करना है. तो दो चीजें चाहिए होती हैं चेंज के लिए आफ्टर द रियलाइजेशन. वन इज पॉजिटिव इन्फॉर्मेशन, क्योंकि नेगेटिव है, इसको रिप्लेस करने के लिए मुझे प्योर पॉजिटिव थॉट्स चाहिए होंगे, राइट. और दूसरी चीज चाहिए होगी शक्ति टू डू टू बी एबल टू वॉक ऑन दिस पाथ, है ना. तो ये नॉलेज और ये शक्ति दोनों के दोनों हमको मेडिटेशन में मिलते हैं. वेयर वी डू सम स्पिरिचुअल स्टडी हाउ टू बेसिकली द टेक्निक्स ऑफ डूइंग दिस, वो करना पड़ता है. और फिर उसके बाद बिकॉज नेगेटिव को मन सोचेगा तो है ही, कुछ तो करेगा ही ना. जब उस नेगेटिव को आप पॉजिटिव से रिप्लेस कर दोगे और उस शक्ति को यूज करोगे, देन यू विल बी एबल टू गेट रिड ऑफ दिस एडिक्शन. Ma'am, we have another question from our student. She is asking that she used to do meditation when she was in 9th and 10th, but now again when she is trying to start the meditation, she's unable to focus on that. So how to deal with such situation? हाँ अभी देखो, अभी जैसे तो वैसे तो एक चीज जब आ जाती है तो आ जाती है, पर क्या होता है कि I'll tell you, I used to ride a bicycle and अभी I went for a trip with my kids and they were insisting cycle चलाओ cycle चलाओ. It took me a while to actually first have the guts because it was a big cycle and then I sat on it and pehle do to I thought it's very big, mere se nahi hoega, effort kari nahi, but then third time it just went off because I hadn't driven for 15 years, isn't it. To bachchon ke sath karne ke liye I just drove. So what I'm trying to say is that koi bhi cheez mein agar break aata hai to kyunki humne wo regular abhyas nahi kiya to wo thoda sa difficult ho sakta hai, but it's very easy to get back because ek baar seekha tha na right cycling, to jaise hi baithe ek baar hi wo pura drid nishchay karke baithe ki ab to karna hi hai, to we just drove. Aise hi meditation mein bhi just have to take that drid sankalp ki mujhe karna hi hai, mujhe isse itna benefit hua tha, apne aap ko remind karana hai mujhe isse benefit kitna hua tha, राइट. तो जब उसकी प्रायोरिटी समझ में आएगी, उसका बेनिफिट यहाँ पर रजिस्टर्ड होगा और साथ में हैंड होल्डिंग के लिए कोई सामने होगा, तो देन यू विल जस्ट ड्राइव, इट इज गोइंग टू बी सिंपल. शिवानी, बिफोर टेकिंग अदर क्वेश्चन, देयर इज वन स्टूडेंट हु वांट टू आस्क सिस्टर पूजा डायरेक्टली, सो प्लीज अलाउ हर. हर नेम इज नेहा. नेहा, यू मे आस्क इट नाउ. एम आई ऑडिबल मैम? यस यू आर, प्लीज आस्क. Ma'am, actually something is happening with me that nowadays that my brain is unable to make a difference between what I'm dreaming and what is the reality. So sometimes what happens, let's say ki I'm dreaming ki mujhe sapne mein chot lag gayi, and when I wake up to mera brain usko reality banata hai, matlab aisa lagta hai ki mujhe sach mein chot lag gaya, and whole day I just keep checking my hand ki chot lagi hai, and at the end of the day then I realize arre shayad wo sapna tha, it is not the reality. So I am not understanding that why it's happening with me. Am I being so much restless, the reason why? No, but does that, but do you get scared, do you feel fearful or do you feel uncomfortable with that feeling jab wo aati hai? Ma'am, I am sort of uncomfortable with that feeling, there is no fear. Okay. See, there are two things. In fact, आपको पता है एक बार हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में एक एक्सपेरिमेंट हुआ था जिसमें दो ग्रुप्स बनाए उन्होंने, और उन्होंने एक ग्रुप को बोला कि आपको पियानो जो है वो बजाना है, ठीक है, और उस एक्सपीरियंस पे रहना है. तो 2 घंटे उस पूरे ग्रुप ने पियानो बजाया और उसको एक्सपीरियंस करते गए, एंड दे रीच्ड अ वेरी अच्छा से यू नो एंजॉइंग टाइप ऑफ वाइब्रेशन. फिर जो दूसरा ग्रुप था उनको उन्होंने बोला कि आपको सिर्फ पियानो बजाते हुए अपने आप को इमेजिन करना है, आपको बजाना नहीं है. उनको पियानो नहीं दिया और उनको बोला कि आपको इसको इमेजिन करना है और इसको जस्ट विजुअलाइज योरसेल्फ डूइंग इट. तो उन्होंने दोनों ग्रुप्स का किया, बाद में दोनों के ब्रेन पैटर्न्स उन्होंने इवैल्यूएट किए, एंड देन दे फिगर्ड दैट जो ब्रेन पैटर्न इस एक टीम ए का था और ब्रेन पैटर्न टीम बी का था वो बिल्कुल सेम था. So they, in their study, they came to a conclusion that mind is not able to distinguish between what is actually reality and what it is visualizing. So jo hum meditation mein technique use karte hain, like I said ki aap imagine karo you're a very peaceful soul, success mere liye destined hai, usko visualize karo, a peaceful day, just visualize it. So we are thinking, creating those positive thoughts, abhi wo ho hi nahi hai. पर मैं विजुअलाइज कर रही हूँ एज बीइंग वेरी सक्सेसफुल इन माय लाइफ, एंड जो भी मेरी हिंड्रेंसेस हैं वो बिल्कुल टूटी हुई हैं. तो जितना मैं विजुअलाइज करती जाऊंगी वो धीरे धीरे वो मेरा रियलिटी बनता जाएगा, बिकॉज ब्रेन उसको एक्चुअली में प्रॉपर ले रहा है. बट द इम्पॉर्टेंट थिंग हियर इज दैट यू हैव टू डू इट विद द पॉजिटिव राइट थिंग्स, एंड यू हैव टू डू इट
यू नो कॉन्शियसली कि ये अब जैसे चोट वाला थॉट इज वी विल नॉट क्लासिफाई इट इनटू अ वेरी पॉजिटिव थॉट. अब अगर ये अपने आप हो रहा है एंड इफ यू वांट टू कंसल्ट विद अ यू नो विद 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 एनी ऑफ दीज काउंसलर्स और व्हाटएवर इट्स योर चॉइस. आई मीन आई डोंट नो अबाउट दैट बट व्हाट आई फील इज दैट पॉजिटिव वालों को अगर आप ये करोगे तो यू कैन क्रिएट अ ब्यूटिफुल चेंज एंड ट्रांसफॉर्मेशन इन योर सेल्फ. पर ये जो ऐसी वाली है जो नेगेटिव टूवर्ड्स नेगेटिव है इसको आपको ब्रेक देना पड़ेगा. यू हैव टू टेल योर माइंड वेरी कॉन्शियसली दैट यू नो दैट देयर इज आई एम एब्सोल्युटली पिंक ऑफ हेल्थ एंड हेल्दी एंड माय बॉडी इज एब्सोल्युटली फाइन एंड परफेक्ट. दैट्स द अफर्मेशन दैट यू आर गोइंग टू टेक. एक बार दिख गया ऐसा हुआ है मुझे ऐसा लग रहा है नाउ रिवर्स विजुअलाइज कि एकदम प्योर परफेक्ट बॉडी कंचन काया शरीर इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है. राइट है? Yes, ma'am. Okay, ma'am. Shivani, please take last 2-3 questions. Yes, and, ma'am. More questions can be answered in the classes. And I can see there is one teacher, Manohar ji, Manohar Lal ji, हमारी कलीग हैं और वो एक उनका भी क्वेश्चन है. एक इनका भी ले लीजिए प्लीज और बाकी फिर हम वाइंड अप करेंगे क्योंकि वी आर रनिंग आउट ऑफ टाइम. इट्स ऑलरेडी 1:08. Ma'am, how to believe ourselves without doubting our decisions, even if when this world is against us? फर्स्ट ऑफ ऑल द वर्ल्ड इज नॉट अगेंस्ट अस. वर्ल्ड तो वर्ल्ड अपनी जगह पर है और बाकी ये है कि डाउट क्रिएट करना डाउट इज अ नेगेटिव वर्ड इट्स अ नेगेटिव फीलिंग. तो उसको अफर्मेशंस में हमको बार बार रेपिटेशन इज यू नो रेपिटेशन एंड रियलाइजेशन ये बार बार एंड अगर कुछ पास्ट में ऐसा डिसीजन गलत भी हुआ है उसको दोबारा हो जाएगा वाला थॉट नहीं क्रिएट करके उसको वहीं पर फुल स्टॉप लगा के consistent thought ki I will be successful, success is destined for me, there is no other way, aise karke apne aap ko regularly affirm karna padega. Ma'am, now we have our last question from sir. Aajkal insaan apne akelepan mein hi jeena chah raha hai. Log selfie mein zyada khush hain family photo frame mein se. Aisa kyun ho raha hai? सेल्फी वेरी ऑनेस्टली सेल्फी का कॉन्सेप्ट मुझे भी बिल्कुल डाइजेस्ट नहीं होता आजकल. बट क्या है ना कि आई थिंक मोस्ट ऑफ द वर्ल्ड लाइक शैलजा मैम वो सेइंग कि आजकल की जो नॉर्मल की डेफिनेशंस हैं वो बिल्कुल क्वेश्चनेबल हो गए हैं. राइट? सो वी हैव ऑल मोस्ट ऑफ अस इन द वर्ल्ड हैव रीच्ड द स्टेज ऑफ कंप्लीट बॉडी कॉन्शियसनेस कंप्लीटली how I look, how you know, how where I'm going to post this and how are the people going to respond instead of enjoying that moment over there. In fact, I was telling one of, you know, in my family, I was telling the others, the cousins and the entire lot, ya to aap camera giri kar sakte ho, ya to aap enjoy kar sakte ho. Ek cheez kar sakte ho. You can do all the photo taking, selfie taking and then put them on Facebook. Par wo jo moment hota hai na, jo yahan pe enjoy karte hai, wo silence, jo ek aap ek पूरे माउंटेन के बिल्कुल पीक पे बैठे हो एंड दैट साइलेंस दैट यू आर एंजॉयिंग तो आप एक ही चीज़ कर सकते हो. पर क्योंकि इंसान को आज की डेट में वो पता ही नहीं है वो उसको इट इज़ नॉट एक्सपीरियंसिंग दैट ब्लिस दैट पीस तो इसलिए उसको इसी में ही कहीं ना कहीं एवरीबडी एल्स इज डूइंग इट तो मुझे भी करना है. इट इज़ एज सिंपल एज दैट कि क्योंकि सब सेल्फी ले रहे हैं और सब अपलोड कर रहे हैं सब इंस्टा पे हैं सब फेसबुक पे हैं तो मुझे भी होना है. माइंडलेस है. Ma'am, now this is the final question that we are taking. Our audience mein hamare ek hain, wo keh rahe hain ki wo business aur padhai ke beech mein kafi zyada confused hain. Wo business karte hain to unko time nahi mil pata aur bahut hi zyada reluctance hai unke andar padhai karne ki kyunki time energy bahut hi exhaust ho jate hain. To is situation mein kya karna chahiye unko? I think this is each one to their own. Depends wo business kyun kar rahe hain, how important is the financial leg for someone. And hum off the cuff to we can say ki padhai bahut important hoti hai, pehle padhai kar lo khatam. But actually har kisi ki life mein, depending on the situation, the thing is going to be different. But hamara subject yahan spirituality hai, to hum jo bhi karein, bhale A choose karein ya B choose karein, most important thing is that I be stable over here, create no regrets for later on, and basically dono solutions right hi hoenge jo bhi main karungi is based on whatever that I see in my life, right? Par yahan ka state of mind relaxed, calm, and ye maine decide kiya and I'm going to go with conviction on that, wo rehna chahiye.
I think. Thank you very much, ma'am, for answering all the questions very patiently. Most welcome, Shivani. Shivani, sorry, एक बात बोलना चाहती हूँ कि हमारे जो यहाँ टीचर फ्रेंड्स बैठे हैं, माइंड मैनेजमेंट क्लास उनके लिए भी है 10:30, वो भी ज्वाइन कर सकते हैं. सो दे कैन कॉन्टेक्ट मी अगर वो क्लास संडेज को ज्वाइन करना चाहें तो. थैंक यू ईशानी, ओवर टू यू. थैंक यू सो मच मैम. With this, we conclude today's program with a formal vote of thanks, for which I would like to call Chandni Yadav. We have already sent the WhatsApp link to you in the chat box, and further information about the classes will be communicated through that WhatsApp group. So thank you so much. Chandni, over to you. Good afternoon, one and all present here. First and foremost, I would like to thank Kali Study Circle for providing this platform so that we could conduct the orientation program of mind management sessions. I would like to thank our respectful principal ma'am, Professor Sangeeta Pandita, for sparing her valuable time and joining us. I thank Sister Pooja Kansal for motivating us through her experiences. I thank convener Dr. Sanjeev sir for encouraging us. I thank our teachers Shailja ma'am and Shabana ma'am for always providing guidance and motivation to us. I thank the technical team, coordinator Ishani and coordinator Suraj, who could not join us because of some personal problems, for providing their constant support. I thank all other team members of mind management sessions. And lastly, I would like to thank all of you who had attended the program with a lot of attention and patience. Hope to see you all soon. With blessings and love from the entire team and college, I would like to conclude this program here. Thank you. Thank you so much. We end this session here. Thank you. Thank you. Thank you, everyone. Bye-bye for now. See you in the classes. Bye-bye. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Okay. Thank you, ma'am.